Good morning, everyone. Hello. Welcome to the YouTube channel of Arihant Academy. My name is Rishabh Panjolia, and I take mathematics at Arihant Academy. And today we'll be discussing the JEE Mains 2021 paper, its solutions. Earlier, we have discussed one of the paper, which is of 16th March, morning shift. So today we'll be discussing another paper in the same series only. So this will be the paper of 16th March, and it will be of the afternoon shift. So let's just start discussing the paper, and we'll try to understand that, you know, what is on the difficulty level wise also we'll try to analyze the paper. So let's just see the questions and try to find out that compared to the earlier morning shift paper of 16th March, how this shift paper is. So we'll just begin our discussion. So we have I have all the questions with me, and let's just start. So this is our first question, guys. So let's try to read the question, and it says that, so let A denotes the event that a six-digit integer formed by 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 without repetitions be divisible by 3, then probability of event A is equal to. So I hope that reading the question, it is pretty much understood that this is a question of probability, and that to PNC permutation and combination is use ho raha hai. Question ko padhte se hi aapko ye cheez samajh mein aani chahiye bachcho ki it's a easy question, kyunki is type ke questions hum normal jab lecture karte hain to examples is pe hum karte hain ki bahut sare aise aapko cases dekhe jate hain jab digits de rakhi hoti hai aur hame कुछ ऐसे नंबर्स बनाने होते हैं जो कभी 3 से डिविजिबल हैं, कभी 9 से डिविजिबल हैं, कभी 5 से डिविजिबल हैं। सो देन इन दिस होल सिनेरियो व्हाट वी नीड टू डू इज, चूंकि ये प्रोबेबिलिटी का सवाल है तो आपको एक तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, टोटल केसेस फाइंड करने पड़ेंगे, लाइक दैट व्हाट आर द टोटल केसेस, राइट। सो लेट्स जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड हाउ मेनी डिजिट्स आर गिवन टू अस, तो हमें कितने डिजिट्स दे रखी। सो द डिजिट्स अवेलेबल विद अस इज 0 1 2 3 4 5 and 6, or as I mentioned, repetition nahi ho raha hai. And so we'll find the total cases as well as we'll find the favorable cases. So hum favorable cases bhi find karenge, favorable cases also we'll find. So let's just try to understand how the total cases will be evaluated and what about the favorable cases. So let's just try to understand it on the next page. So I have here calculated the total cases as we have, you know, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. These are total of, I mean, 7 digits are available with us. Okay, so we have 7 digits. Total cases, hum kaise bana sakte beta? Dekhi, jo 0 hoga, wo first place pe nahi aa sakta. Abhi humne koi bhi condition nahi rakhi, koi bhi restrictions nahi rakhi, total cases bana. So 0 cannot be at the first place. That means we have 6 choices to fill that place. And then with the rest of the 6 digits, we can fill the 5 places in 6 ways, 5 ways, 4 ways, 3 ways, and 2 ways. So the total case will become 6 into 6 factorial. That will be the total case. Now about the favorable case. Favorable case kaun se honge? That the number, aisa bola hai ki number 3 se divisible hona chahiye. Koi bhi number beta 3 se tab divisible hota hai jab uske digits ka sum 3 se divisible hota hai. To aapko possibilities dekhni padegi yahan pe ki kaun si aapko 6 digits leni hai out of these 7 digits, jinse digits ka sum kya bane? 3 ka divisible ban sake. तो केसेस बने बेटा यहाँ पे, अगर हम 1, 2, 3, 4, 5, 6 ये डिजिट्स लेते हैं तो इनका डिजिट्स का जब आप सम भी करोगे तो इट विल इवेंचुअली बी डिविजिबल बाय 3. आइदर यू टेक द डिजिट्स 0, 1, 2, 4, 5, 6 और यू टेक द डिजिट 0, 1, 2, 3, 4, 5 बिकॉज हमें नंबर 6 डिजिट का बनाना है और डिजिट्स हमारे पास 7 अवेलेबल है तो एक डिजिट तो हमें लेफ्ट आउट करना पड़ेगा. फिर ऐसे डिजिट्स लेनी है जिसका सम 3 से डिविजिबल हो. तो ये 3 केसेस बनते हैं. तीनों केसेस में आपको बेसिक फेवरेबल मतलब वेज काउंट करने हैं. टोटल फेवरेबल वेज जो होंगे वो तीनों केसेस का एडिशन होगा. तो यू कैन सी हियर दैट 6 की 6 डिस्टिंक्ट अगर डिजिट्स हैं हमारे पास तो 6 फैक्टोरियल इज द पॉसिबल वेज इन व्हिच वी कैन हैव सच नंबर्स. एंड हियर वी विल गेट 5 × 5 फैक्टोरियल वेज, हियर अगेन 5 × 5 फैक्टोरियल. तो टोटल को जब आप ऐड करोगे so we'll get 16 × 5 factorial and you can see that the answer will come as 4/9. Question easy category में आएगा, इसको हम easy category में बताएंगे कि it's an easy question, ठीक है. और मुझे लगता है कि
सभी बच्चे जिन्होंने बेसिक भी पीएनसी पढ़ा हो वो इसको कर पाए. लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. सो दिस इज अ क्वेश्चन ऑफ वेक्टर एज इट सीम्स. एक बार रीड कर लेते हैं बच्चों क्वेश्चन. तो दे रखा है बेटा हमें, देयर इज वन वेक्टर गिवन एंड अनदर वेक्टर बी वेक्टर इज गिवन टू अस एंड एक अननोन वेक्टर है आर वेक्टर जिसके बारे में हमें कुछ रिलेशंस दे रखे हैं दैट आर क्रॉस ए इक्वल्स बी क्रॉस आर. है ना, आर का डॉट प्रोडक्ट दे रखा है किसी एक वेक्टर के साथ, आर का एक और डॉट प्रोडक्ट दे रखा है हमें और बोला है अल्फा कोई एक रियल नंबर है. तो आपको अल्फा प्लस मैग्नीट्यूड ऑफ आर वेक्टर के बारे में, उसके स्क्वायर प्लस अल्फा प्लस मैग्नीट्यूड ऑफ आर स्क्वायर के बारे में आपको बताना है कि उसकी क्या वैल्यू. ठीक है, थोड़ा सा अगर आप क्वेश्चन को एनालाइज करोगे, देखो एक अल्फा इसमें अननोन है और एक आर वेक्टर अननोन है, बट आर वेक्टर के साथ में हमें काफी सारी कंडीशंस दे रखी है, जैसे तीन कंडीशंस दे रखी है. आर का डॉट प्रोडक्ट दे रखा है किसी और वेक्टर के साथ, दो अलग अलग वेक्टर्स के साथ. तो हम इन सब इंफॉर्मेशन को थोड़ा सा यूटिलाइज करेंगे. सबसे पहले जो फर्स्ट इंफॉर्मेशन हमें दे रखी है दैट आर क्रॉस ए इज एक्चुअली इक्वल्स टू बी क्रॉस आर. जब आप बेटा इस फर्स्ट कंडीशन को लिखते हो, उसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हो, तो आपको एक चीज पता चलती है कि यहाँ से हमें एक रिलेशन मिल रहा है कि आर क्रॉस ए प्लस बी इज जीरो. दो वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट जीरो, इसका क्या मतलब हुआ कि दोनों वेक्टर कैसे हैं पैरेलल. मतलब हम ऐसा बोल सकते हैं कि आर वेक्टर लैम्डा टाइम्स ऑफ ए प्लस बी होगा. तो एटलीस्ट हमें आर वेक्टर के बारे में पता चल जाता है कि वो लैम्डा टाइम्स ऑफ दिस वेक्टर होने वाला. तो अब आर के अंदर एक ही अननोन रह गया लैम्डा और दूसरा एक अल्फा अननोन है और हमारे पास दो कंडीशंस भी है. तो दोनों कंडीशंस में आपको बस प्लग इन करना है आर वेक्टर को और अल्फा और लैम्डा के लिए सॉल्व करना है पूरे क्वेश्चन को. तो हमने फर्स्ट कंडीशन जो दे रखी है कि आर का डॉट प्रोडक्ट किसी गिवन वेक्टर के साथ थ्री है, वहां पे आप पुट कर दोगे तो लैम्डा और अल्फा में आपको एक रिलेशन मिल जाएगा. जो दूसरी कंडीशन बेटा आपने यहाँ पे दे रखी है दिस वाली दिस कंडीशन, हम ये भी अप्लाई कर देंगे. सो वी विल अप्लाई दिस आल्सो. We are applying this here. तो हमें एक और इक्वेशन मिल जाती है लैम्डा में और अल्फा. लैम्डा अल्फा में दो इक्वेशन है, एक इक्वेशन वन है एक इक्वेशन टू है. आप जैसे लैम्डा और अल्फा के लिए सॉल्व करोगे लैम्डा भी मिल जाएगा अल्फा भी मिल जाएगा. आपको लैम्डा मिल गया अल्फा मिल गया, आर वेक्टर आप इजीली निकाल सकते हो. वंस द आर वेक्टर इज नोन उसका मैग्नीट्यूड निकाला जा सकता है. हमने पढ़ा है किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड कैसे निकालते हैं और अल्फा आपको पता ही था, वैल्यू पुट करोगे आंसर विल बी 50. तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, इट विल बी ऑप्शन नंबर 4. तो क्वेश्चन अगेन मैं इसको कैटेगराइज करूंगा इजी. आई होप आप समझ सकते हो क्यों इजी होगा ये, क्योंकि नॉर्मल कंडीशंस दे रखे थे हमने बस सॉल्व किए राइट. चलो सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस. This will be our third question. Let's read it. If y equals y of x is the solution of the differential equation dy by dx plus tan of x times y equals sin x, x के बारे में आपको दे रखा है, with some initial condition that y of 0 is 0, then y of pi by 4, ये आपसे पूछा. So if you'll read the question, you can easily identify that it's a differential equation का सवाल है बेटा, है ना? सवाल again, I will say एक easy question होगा ये, क्योंकि इसके पिछले वाले previous years में भी हम देख रहे हैं कि differential equation पे linear differential equation के questions काफी बार पूछे जा रहे हैं. तो ये भी question actually देखते से आपको समझ में आना चाहिए linear differential equation का सवाल है. और बहुत basic सा सवाल है, आपको differential equation को सॉल्व करना है और कर्व के बारे में पता करना है. इनिशियल कंडीशन दे रखी है, आप इनिशियल कंडीशन अप्लाई करोगे तो आपको जो कांस्टेंट होता है इंटीग्रेशन का वो भी मिल जाएगा, एग्जैक्ट फंक्शन आइडेंटिफाई हो जाएगा, कर्व आइडेंटिफाई हो जाएगी और फिर आपको बस कर्व में क्या करना है, पाई बाय 4 भी बताना है क्या वाई का वैल्यू. सो लेट अस ट्राई टू स्टार्ट विद यू नो फ्रॉम सॉल्विंग दिस डिफरेंशियल इक्वेशन. इस डिफरेंशियल इक्वेशन से अपन स्टार्ट करेंगे इसको. तो डिफरेंशियल इक्वेशन जैसा आपको दे रखा है बेटा, ये लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन कैसे है, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन. और इसको सॉल्व करने के लिए हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालते हैं जिसमें से ये वैल्यू आपका पी हो जाता है. तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर आप निकालोगे, e की पावर 10x का
इंटीग्रेशन हो जाएगा ये 10x का इंटीग्रेशन e की पावर ln ऑफ मॉड sec x. सो योर इंटीग्रेटिंग फैक्टर विल कम आउट टू बी sec x ओनली, क्योंकि x के बारे में वैसे भी हमें क्या बता रखा है कि वो 0 से पाई बाय 3. उसके बाद सॉल्यूशन आप लोगों ने पढ़ा होगा कि ये जो मैंने यहाँ पे यूज किया है सॉल्यूशन, सॉल्यूशन क्या होता है, होता है y into integrating factor equals to integration of q integrating factor dx plus c. ऐसा आपको याद आ रहा होगा कि जब हम किसी डिफरेंशियल इक्वेशन को इस फॉर्म में लिखते हैं, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन के फॉर्म में, dy by dx equals to p times of y equals to q, जब इस फॉर्मेट में होती है तो सॉल्यूशन ऐसे लिखते हैं. तो वहां पे हमने यही चीज करी है बेटा इस स्टेप में. आप देख सकते हो सॉल्यूशन जहां मैंने मेंशन किया है, जहां सॉल्यूशन मेंशन किया है वहां पे हमने y times of sec x, sec x is the integrating factor, ये हमारा q वाला पोर्शन है. सॉल्व करोगे इजीली इंटीग्रेशन हो जाएगा इसका, sin x से sec x से 10x हो जाएगा, log sec x आ जाएगा, mod of log sec x. अगेन y 0 पे 0 है तो c की वैल्यू आपका निकल जाएगी बेटा. निकाल कर आप इजीली सी निकाल सकते हो और फिर आपके पास पूरा फंक्शन आ चुका है. अब आपको कुछ नहीं करना, बस y x की जगह पाई बाय 4 को पुट कर देना है तो आंसर आ जाएगा 1/√2 ln 2. लेट अस सी ये कौन सा ऑप्शन है. दिस विल बी ऑप्शन नंबर 3. सो क्वेश्चन विल बी कैटेगराइज्ड एज व्हाट, इजी. सो तीन क्वेश्चन स्टार्टिंग से भी हम देख रहे हैं इजी आ रहे हैं. जब ऐसा होता है कि आप स्टार्टिंग से क्वेश्चन सॉल्व करते हो लगातार आपको दो तीन क्वेश्चन इजी आ जाते हैं, तो ये एडेड एडवांटेज हो जाता है हमारे लिए. आप इस चीज को यूज कर सकते हो अपने कॉन्फिडेंस को बिल्ड करने के लिए ड्यूरिंग द पेपर, है ना. ऑल्दो ऐसा सजेस्ट किया जाता है कि आपको जरूरी नहीं है सिक्वेंशियली ही क्वेश्चन सॉल्व करना पड़े, इसलिए क्वेश्चन का सिलेक्शन करना बहुत जरूरी है व्हाइल यू नो अटेम्प्टिंग द पेपर. लेट्स ट्राई टू डू द नेक्स्ट क्वेश्चन. So we have a fourth question here. So let's read it out and try to understand. तो बेटा सवाल में दिया है, let Px is some quadratic polynomial, real coefficients इसके दे रखे हैं, such that integration 0 to 1 p of x is 1, and there is another information given that Px leaves a remainder 5 when it is divided by x minus 2, then the value of 9 times of b plus c is equal. देखिए क्वेश्चन के अंदर एक नॉर्मल यू नो बेसिक कॉन्सेप्ट यूज हो रहा है इसमें. जो आप सेकंड स्टेटमेंट देख रहे होंगे कि बोला है px leaves a remainder 5 when it is divided by x minus 2. तो आप रिमाइंडर थ्योरम, फैक्टर थ्योरम जो आपने पॉलिनोमियल्स की पढ़ी है आपकी 9th क्लास में, 10th क्लास में, देखो वहां पे डायरेक्ट अभी यहां पे यूज में आएंगे. ठीक है तो क्वेश्चन क्या है, लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड. नॉर्मल एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल दे रखा है जिसमें दो अननोन्स है, देखो बी और सी, और हमें बी और सी के बारे में ही पता लगाना है. और आपको दो कंडीशंस भी दे रखी है, एक इंटीग्रेशन के बारे में दे रखा है और एक px leaves a remainder something something like that. तो देखो दो कंडीशंस दे रखी है और दो ही अननोन है, तो सवाल की स्ट्रक्चर को समझते हुए हम बहुत इजीली ये बोल सकते हैं कि हम दोनों कंडीशंस एक एक बार अप्लाई कर देते हैं, हमें बी और सी में दो इक्वेशन मिल जानी चाहिए और हम बी और सी का वैल्यू निकाल लेंगे. देख के सवाल को ये समझ में आता है. चलिए अप्लाई करते हैं दोनों कंडीशंस. पहले ये वाली कंडीशंस अप्लाई कर लेते हैं. ओके, सो पॉलीनोमियल जो भी है बेटा हमारे पास, व्हाटएवर बी द पॉलीनोमियल, तो 0 टू 1 px dx, तो पॉलीनोमियल हमने सब्स्टिट्यूट किया, सिंपल इंटीग्रेट किया, क्वाड्रेटिक है, x³ / 3 bx² / 2 cx और 0 टू 1 इक्वल टू 1. तो आपको एक इक्वेशन मिल जाएगी b में और c में, जैसा कि मैंने कहा था कि दो कंडीशंस हैं. और ये वाली जो आपकी सेकंड कंडीशन है ऑल्सो करके कि p ऑफ 2 की वैल्यू 5 है, ये आपका रिमाइंडर थ्योरम, फैक्टर थ्योरम यहां से जनरेट हुई कि x माइनस टू से जब हम डिवाइड करते हैं पॉलिनोमियल को तो रिमाइंडर क्या आ जाता है 5. बहुत इजीली मतलब बेसिकली वो ऐसा कहना चाह रहे हैं कि ये जो px जो भी रहा होगा, ठीक है, जब आप इसको डिवाइड कर रहे हैं किससे, डिवाइडेड बाय x माइनस 2, तो x माइनस 2 से डिवाइड किया, सपोज कोई क्वेश्चन आया तो रिमाइंडर क्या आ जाता है 5. तो आप बहुत इजीली बोल सकते हो कि p ऑफ 2 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 2 माइनस 2 इंटू कोशेंट ऑफ 2 प्लस 5. 2 माइनस 2 विल मेक दिस होल टर्म 0. तो आप बोल सकते हो कि p ऑफ 2 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 5 हो जाएगी. ये जो मैंने यहाँ यूज किया है ये वही कंसेप्ट है दैट डिविडेंड इज इक्वल्स टू डिवाइजर इंटू कोशेंट प्लस रिमाइंडर. सो दिस इज दैट कंसेप्ट.
market. जैसे ही आप ये apply करोगे बेटा यहाँ पे, you'll apply this condition, तो आपको एक और equation देखो मिल जा रही है B में और C में. So आप दोनों को solve करके B की value भी find out कर सकते हो, C की value भी find out कर सकते हो. आप नोटिस कर रहे होंगे यहाँ पे B के अंदर 2/9 आ रहा है, C के अंदर 5/9 आ रहा है, और वो आपसे वैल्यू पूछ रहा था 9 टाइम्स ऑफ B प्लस C. So बहुत इजीली आप 2 प्लस 5 करके आंसर क्या जाएगा, 7. So the answer will be what? 7. Now this question will again be considered as easy. Easy में ही categorize किया जाएगा इस question. Okay? So next सवाल देखते हैं. So now we have some question which appears to be of definite integral. Calculus ka sawal. So consider the integral. Ek integral de rakha hai aapko beta. Aur usually definite integral ke jo questions hote hain usme kafi chances hote hain ki greatest integer aur jitne bhi piecewise functions hain adhiktar questions uspe puche jate hain periodicity ke knowledge pairs. To ye bhi ek waisa sa hi question hame dikh raha hai, greatest integer function ka yahan pe use kiya gaya hai. Theek hai. Let's try to understand. This is a good question. So integral हमें दे रखा है. इस integral को solve करना है और बस उसी की value आपसे पूछे. थोड़ा सा simplify करते हैं integral को. ठीक है? देखिए ये जो integral है ना हमारा बेटा यहाँ पे. So it is 0 to 10 greatest integer of x e की power greatest integer of x upon e की power x minus ये integral. Let's try to do one thing. हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, देखिए greatest integer of x, हम e की जो powers हैं उसको club कर सकते हैं, we can club all them. तो integral ऐसा हो जाए. अब चूंकि आपको इसमें एक चीज ये समझनी पड़ेगी कि greatest integer function है, floor function है, तो हर integral value पे floor function की definition change होती है. आप डेफिनेशन फ्लोर फंक्शन की चेंज करते हो, मतलब 0 to 1 में फ्लोर 0 होगा, 1 से 2 में फ्लोर की वैल्यू 1 होती है, 2 से 3 में फ्लोर की वैल्यू 2 होती है. तो पीस वाइज फंक्शन है ये, वी विल बी स्प्लिटिंग द इंटीग्रल, हम इंटीग्रल को स्प्लिट कर देंगे. आप 0 से 10 की जो लिमिट्स है उसको हम 0 से 0 to 1, 1 to 2, 2 to 3 and so on 9 to 10. तो आप देखोगे एक पैटर्न सा बनता जाएगा. जब मैं 0 से 1 में कर रहा हूँ तो फ्लोर तो 0 ही हो जाना है पहली बार, तो वो वाला टर्म तो हट ही जाएगा बेटा, राइट? Then what else? 1 से 2 में e की पावर जैसे 2 minus x बना, नोटिस कीजिएगा 2 से 3 में e की पावर 3 minus x, 4 minus x, 10 minus x, तो इस तरह से चीजें चलती जा रही, राइट? और पैटर्न भी देखेंगे हम, जैसे 1 times, 2 times, 3 times, like that. So, बस सिंपल बेटा e की पावर 2 माइनस x का इंटीग्रेशन क्या होगा, माइनस ऑफ e की पावर 2 माइनस x. जब आप इसमें लिमिट पुट करोगे ना, 2 भी पुट करोगे और 1 भी पुट करोगे, तो इट विल इवेंचुअली बिकम e माइनस 1. ऐसे हर एक वैल्यू e माइनस 1 बनेगी, तो ये 2 टाइम्स ऑफ e माइनस 1, ये 3 टाइम्स ऑफ e माइनस 1 और ऐसे 9 टाइम्स ऑफ e माइनस 1. आपको सबको ऐड कर लेना है 1 से लेकर 9. 1 से लेकर 9 तक फर्स्ट 9 नेचुरल नंबर्स हैं, उनका सम हो जाएगा 9 into 10/2, यानी 45 टाइम्स ऑफ e माइनस. ऐसा ऑप्शन है क्या, 45 टाइम्स? यस, सो सेकंड ऑप्शन होगा. अब ये सवाल को बेटा मैं डेफिनेटली मीडियम की कैटेगरी में डालूंगा. ये एक अच्छा सवाल, सम टाइम्स हम ऐसे क्वेश्चंस देख के डर जाते हैं डेफिनेट इंटीग्रल, ठीक है? तो इट्स अ गुड क्वेश्चन, ट्राई टू डू द नेक्स्ट वन. So now we have a question of 3D. देखते हैं समझ में आता है कि 3D का लाइन का क्वेश्चन है. एक बार रीड करते हैं क्वेश्चन को और समझने की कोशिश करते हैं. Okay? So it is given that if the foot of the perpendicular from the point 4, 3, 8 on the line L1, एक लाइन L1 दे रखी, ठीक है? और हमें so foot of the perpendicular is given as 3, 5, 7. तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस पूछा है बिटवीन द लाइन L1 एंड द लाइन L2. ओके, मतलब दो लाइंस के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस. तो हमने एक कंसेप्ट पढ़ा हुआ है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन टू लाइंस का, एक फॉर्मूला होता है ना? तो क्वेश्चन देख के आपको एक चीज ये क्लिक हो जानी चाहिए कि हमें शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का कंसेप्ट लगाना है, राइट?
उसके लिए हमें दोनों लाइंस का पता होना जरूरी है, क्योंकि जो फॉर्मूला होता है उसमें हम सारे जो पैरामीटर्स डालेंगे तो हमें सारे पैरामीटर्स नोन होने चाहिए। तो यहाँ पे लाइन टू तो आपको पूरी नोन है, लेकिन लाइन वन में आप देखो इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन है या पैरामीटर मिसिंग है, ए नहीं पता और बी नहीं पता। ये ए और बी कैसे निकाले जा सकते हैं? आपको एक उसने कंडीशन दी है लाइन वन के साथ कि 4.3.8 से जब लाइन वन पे परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं तो वो 3.5.7 आता है। इस इंफॉर्मेशन से हम इस लाइन को पूरा आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो हमारा पर्पस इस सवाल में ये हो जाएगा कि लाइन वन को पहले आइडेंटिफाई किया जाएगा। सर जैसे ही लाइन वन पता चल जाएगी सिंपल फॉर्मूला लगा देंगे लाइन वन और लाइन टू के बीच का जो डिस्टेंस का फॉर्मूला। तो लाइन वन को कैसे पता किया जाए? देखो एक तो बहुत आसान तरीका है कि चूंकि ये 3.5.7 ये फुट ऑफ द परपेंडिकुलर है तो ये हमारी जो लाइन वन है उसको सेटिस्फाई करेगा। तो जैसे ही बेटा आप ये 3.5.7 इसमें सेटिस्फाई कराओगे है ना, हम इसमें पुट करेंगे तो हमें एक इक्वेशन मिलेगी किसमें, ए में, एल में, बी में, इनमें एक इक्वेशन मिल जाएगी। तो यहाँ से हमें एक रिलेशन मिलेगा, ठीक है, एक रिलेशन हमें ये मिलेगा। यहाँ से बी आपका डायरेक्टली आइडेंटिफाई हो जाएगा। तो देखो हमने जैसे एक पॉइंट पुट किया तो बी तो आइडेंटिफाई हो गया, सो वी हैव नाउ बी विद अस। सर दूसरी कंडीशन हम क्या लगा सकते हैं? सो दूसरी कंडीशन आप क्या लगा सकते हो? देखो इसका थोड़ा सा डायग्राम अगर मैं आपको समझाऊं तो किस तरह से बनेगा बेटा इसका डायग्राम, जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड। मतलब हम लाइन वन के रेस्पेक्ट में अभी चीजें समझेंगे कि ये पॉइंट था आपका 4.3.8 और आपने यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉप किया है तो ये पॉइंट है 3.5.7, ठीक है। तो हम एक कंडीशन इसमें ये लगा सकते हैं कि अगर ये ए पॉइंट है ये बी पॉइंट है तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि जो डायरेक्शन रेशियोज होंगे ए बी के है ना, जो भी ए बी के डायरेक्शन रेशियोज होंगे और जो हमारे लाइन वन के डायरेक्शन रेशियोज होंगे ना, डायरेक्शन रेशियोज ऑफ लाइन वन, चूंकि ये दोनों परपेंडिकुलर वेक्टर्स होने वाले हैं तो इनके डायरेक्शन रेशियोज का जो सम ऑफ द प्रोडक्ट है वो जीरो आना चाहिए। तो हम यहाँ पे यही कंडीशन लगाएंगे, डायरेक्शन रेशियो देखो ये दोनों पॉइंट से जो हमें मिल रहे हैं क्या मिलने वाला है बेटा, ये मिलने वाले और जो हमारे लाइन के डायरेक्शन रेशियोज उनका जो सम ऑफ द प्रोडक्ट है वो जीरो। तो वहां से एल भी पता चल जाता है, एल पता चल गया तो आपको ए भी पता चल जाएगा क्योंकि हम ऑलरेडी ए में और एल में एक रिलेशन निकाल चुके थे। तो लाइन वन पूरी मिल जाती है हमें और लाइन टू हमें पूरा आइडेंटिफाई हो जाता है। The moment you have line one and line two, हम सीधा फॉर्मूला लगा देते हैं बेटा डिस्टेंस बिटवीन लाइन वन एंड लाइन टू का। आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा, सिंपल हमने फॉर्मूला अप्लाई किया है, आंसर विल कम टू बी 1/√6। Is there option like that? Yes, there is. सवाल को मैं मीडियम की कैटेगरी में डाल देता हूँ। वैसे तो ये इजी भी कहला सकता है, बट ठीक है, sometimes लाइन के थोड़ा सा विजुलाइजेशन आप नहीं कर पाते तो हमें लगता है sometimes we are unable to solve it, but still the question was medium/easy। ये क्वेश्चन था बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अभी तक हम देखें अगर तो काइंड ऑफ इजी क्वेश्चन ही आए हैं टिल नाउ, ओके। तो अगर आप सिक्वेंशियली कर रहे हैं और आप लकी हैं, ये एडवांटेज है कि आपको लाइन से जो है इजी क्वेश्चन मिल रहे हैं, अदरवाइज इट्स नेवर लाइक दैट, है ना। हो सकता है आपने स्टार्ट किया और स्टार्टिंग से ही क्वेश्चंस टफ आ जाए, क्योंकि डिफिकल्ट क्वेश्चंस भी होते हैं पेपर, इसलिए कहते हैं कि सिलेक्शन करना क्वेश्चंस का बहुत जरूरी है, ठीक है। ऑलराइट, सो नाउ सी, एज आई हैव टोल्ड यू, वी आर अगेन गेटिंग अ इजी क्वेश्चन नाउ, है ना। ये भी एक आसान सवाल ही लग रहा है क्योंकि ये क्लास नोट्स का क्वेश्चन है ना, हम जब क्लास में डिटर्मिनेंट्स पढ़ते हैं तो हम काफी सारे डिटर्मिनेंट्स को सॉल्व करना सीखते हैं, अलग अलग कैटेगरी के, ट्रिग्नोमेट्री के, फैक्टोरियल वाले, लॉग वाले, है ना, अलग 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 हम डिटरमिनेंट्स को प्रॉपर्टीज की हेल्प से प्रैक्टिस करते हैं। तो आई एम श्योर दैट जिन लोगों ने भी क्लास नोट्स अच्छे से रिवाइज किए होंगे उन्हें ये क्वेश्चन जरूर मिला होगा, ठीक है। ये क्लास नोट्स का ही सवाल है बेटा, बहुत ईजी सवाल है डिटर्मिनेंट का। बस यहाँ पे उसको पूछा कैसे गया है, वो बोल रहे हैं कि डिटर्मिनेंट को एक फंक्शन बोल दिया है और उसकी मैक्सिमम वैल्यू पूछा। आपका क्वेश्चन पढ़ते से आपका थॉट आ जाना चाहिए कि यार सॉल्व करके डिटर्मिनेंट से कोई ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन बनेगा और उस ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का मैक्सिमम वैल्यू निकालना। सो इट्स नाउ जस्ट द वे यू हैव टू वर्क इज टू सिंप्लीफाई दिस,
डिटर्मिनेंट है ना. तो देखते हैं कैसे सिंप्लीफाई करेंगे हम इसमें. देखो साइन स्क्वायर एक्स भी है, कॉस स्क्वायर एक्स भी. यूजुअली हम ऐसा बोलते हैं कि हमें एक आइडेंटिटी पता है, साइन स्क्वायर एक्स प्लस कॉस स्क्वायर एक्स इक्वल्स टू वन. तो आप जब कॉलम्स को ऐड करोगे, तो द मोमेंट यू विल ऐड यू नो दीज टू कॉलम्स, कॉलम वन एंड कॉलम टू, तो आपको टू टू वन करके एक रो मिल जाएगी. और हम इसको जब यू नो व्हेन वी हैव टू एक्चुअली इवेल्युएट दिस, ऐसा कहते हैं कि जब आप इवेल्युएट करें तो कोशिश कीजिए जीरो प्रोड्यूस करने की, आइदर इन द रोज और इन द कॉलम्स. तो द मोमेंट यू विल अप्लाई रो टू माइनस रो वन, आपको दो जीरो मिल जाएंगे. और आप इस सेकेंड रो के अलॉन्ग इस डिटर्मिनेंट को क्या कर सकते हो, इवेल्युएट कर सकते हो, एक्सपैंड कर सकते हो. आपको cos 2x minus 2 times of sin 2x मिल जाएगा. ये एक बहुत ही जनरल फॉर्म हमने पढ़ा होता है कि अगर a cos theta plus b sin theta, अगर कोई ऐसा फंक्शन है तो इसकी जो रेंज होती है, ये हमने पढ़ा है कि इट इज अंडर रूट ऑफ a square plus b square से लेकर माइनस ऑफ अंडर रूट ऑफ a square. तो यहाँ पे सेम सिनेरियो है बेटा, थीटा की वैल्यू 2x है, ए की वैल्यू आपको 1 दिख जाएगी और यहाँ पे 2 दिख जाएगा बी का वैल्यू. अप्लाई करोगे तो रूट 5 आ जाएगा इसका मैक्सिमम. सो द मैक्सिमम वैल्यू इज कमिंग टू बी रूट 5. व्हाट इज द ऑप्शन, ऑप्शन नंबर 3. क्वेश्चन आ जाएगा बेटा इजी कैटेगरी में. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. ओके सो दिस इज अ गुड क्वेश्चन. I'll give you a moment to read this question. आप एक बार सब read करें इस question को. Just have a reading. Okay. So question कहता है कि there is a circle. और उस सर्कल के x एक्सिस और y एक्सिस पे इंटरसेप्ट्स के बारे में आपको नॉलेज गिवन है. तो आपसे बोला कि द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन टू अ टेंजेंट टू द सर्कल व्हिच इज परपेंडिकुलर टू सर्टेन लाइन. ठीक है, तो जैसा जैसा कंडीशंस दिए पहले तो हम वो फाइंड आउट कर लेते हैं. देखिए सर्कल जो है उसके अंदर आप देख सकते हो कुछ पैरामीटर्स अननोन, ए अननोन सी अननोन. तो हम अप्लाई कर देते हैं बेटा. आई होप सभी को एक चीज पता होगी कि जो जनरल इक्वेशन सर्कल की होती है, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस टू जी एक्स प्लस टू एफ वाई प्लस सी इक्वल्स टू जीरो. आई होप एवरीवन आर अवेयर कि हर बच्चा ये जानता होगा कि सेंटर होता है माइनस जी कॉमा माइनस एफ, रेडियस होता है अंडर रूट ऑफ जी स्क्वायर प्लस एफ स्क्वायर माइनस सी. और जो एक्स इंटरसेप्ट होते हैं और जो y इंटरसेप्ट होता है ना, x इंटरसेप्ट एंड y इंटरसेप्ट, x इंटरसेप्ट का फॉर्मूला होता है 2 अंडर रूट ऑफ g स्क्वायर माइनस. y इंटरसेप्ट के बारे में भी सभी को पता होगा कि इट इज 2 अंडर रूट ऑफ f स्क्वायर माइनस. तो बेटा हम पहले इंटरसेप्ट वाला नॉलेज इसमें अप्लाई करेंगे. सो लेट अस सी व्हाट विल हैपन. तो जो सर्कल था वहां से हमने कंपेयर करके g निकाल लिया और f निकाल लिया. ये कंपेयर करके आना चाहिए आपको, जनरल इक्वेशन से कंपेयर किया जो अभी बताई थी कि 2g की वैल्यू a है और 2f की वैल्यू कितनी है 2a. x इंटरसेप्ट 2 रूट 2 दे रखा है बेटा हमें. अब जैसे ही इक्वेट करोगे तो आपको a में और c में एक इक्वेशन मिल जाए. y इंटरसेप्ट भी आपने पुट किया, सॉल्व किया तो आपको एक और इक्वेशन मिल गई a में और c में. देखो दो इक्वेशन मिल गई a में और c में. दोनों को सॉल्व करोगे तो ए भी पता चल जाएगा सी भी पता चल जाएगा. ए की वैल्यू कितनी आ रही है माइनस टू, क्वेश्चन में गिवन था कि ए नेगेटिव है. सी की वैल्यू कितनी आ रही है माइनस वन. तो हमारी जो सर्कल की इक्वेशन है अब वो हमारे पास पूरी आइडेंटिफाइड हो चुकी है कि ये हमारी सर्कल की इक्वेशन. अब आगे की कहानी क्या दे रखी है पढ़िए. बोला है कि आपको निकालना है ओरिजिन से डिस्टेंस एक के परपेंडिकुलर. तो आपको बेसिकली टेंजेंट की इक्वेशन फाइंड आउट करनी है. आप बेटा बहुत इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं क्योंकि आपको स्लोप के बारे में नॉलेज दे रखी है. आपको एक बोल रखा है कि x plus 2y के क्या है, टेंजेंट परपेंडिकुलर है. तो कोई भी आपने ऐसा पढ़ा होगा कि अगर ax plus by plus c equal to 0 अगर ये कोई लाइन है तो
तो एक लाइन जो कि परपेंडिकुलर टू दिस लाइन हो, लाइन परपेंडिकुलर टू अबव, जो इसकी परपेंडिकुलर होगी, उसमें क्या होता है, कोफिशिएंट्स इंटरचेंज हो जाते हैं, कांस्टेंट टर्म्स डिफर करने लगती है, तो वो bx minus ay plus lambda के टर्म्स में होगा। तो x plus 2y equal to 0 अगर कोई लाइन है, तो अगर मैं कोई टेंजेंट ढूंढना चाहता हूं, if I want to find out a tangent perpendicular to this, तो the coefficients will change, मतलब इस तरह से हम लिख सकते हैं 2x minus y plus lambda equal to 0, ये हमारी टेंजेंट हो जाएगा, हमें इसमें lambda ढूंढना है, lambda ढूंढना बहुत आसान है, सर्कल का सेंटर आपने पता कर लिया, अगर ये लाइन टेंजेंट है, तो हमने टेंजेंट की कंडीशन पढ़ी कि सेंटर से टेंजेंट का जो डिस्टेंस होता है, पॉइंट ऑफ कांटेक्ट का, वो रेडियस के बराबर होता है। आप अप्लाई कर दोगे, आपको लैम्डा निकल के आ जाएगा, लैम्डा निकल के आ गया मतलब टेंजेंट की इक्वेशन मिल गई, टेंजेंट की इक्वेशन मिल गई, और अब बस आपको ओरिजिन से इसका डिस्टेंस फॉर्मूला का फाइंड आउट करना है, वो कितना आ जाएगा, आंसर विल कम टू बी व्हाट। सवाल कंसेप्चुअली तो आसान था, लेकिन इसमें थोड़े से कैलकुलेशंस थे, तो मैं इसको मीडियम कैटेगरी में डालूंगा बेटा, दिस विल बी कैटेगराइज्ड एज मीडियम, क्योंकि डेफिनेटली इसमें कैलकुलेशंस थोड़े से थे, बट वैसे कंसेप्चुअली इट वाज अ इजी क्वेश्चन। देख लीजिए क्लियर है, सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए दिस इज अ क्वेश्चन, थोड़ा सा देखने में भी एक फर्स्ट अपीयरेंस इसका लगता है कि सर कुछ तो बड़ा सा क्वेश्चन है, पीस वाइज फंक्शन दे रखा है, बट लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड क्या है। सो लेट अल्फा बी अ रियल नंबर, और एक फंक्शन बेटा आपको दे रखा है, कॉस इनवर्स ऑफ 1 माइनस फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x होल स्क्वायर sin इनवर्स ऑफ x व्हेन x इज नॉट इक्वल टू 0, मतलब सम फंक्शन इज गिवन, और x इक्वल टू 0 पे फंक्शन की वैल्यू क्या है, अल्फा है, ठीक है, फंक्शन की वैल्यू कितनी है, बोला है कि फंक्शन कंटिन्यूस है x इक्वल टू 0 पे, तो बताइए अल्फा क्या होगा। मतलब देखिए नॉर्मल एक अगर हम बोले तो कंटिन्यूटी का सवाल है ये, जो यूजुअली कंटिन्यूटी के क्वेश्चंस बनते हैं, फंक्शन दे रखा है पीस वाइज और बोला है 0 पे कंटिन्यूस है, बताइए अल्फा की क्या वैल्यू होगी। अगर fx बेटा कंटिन्यूस है, अगर fx क्या है, कंटिन्यूस है किस पे, x इक्वल टू 0 पे, तो क्या हम ऐसा बोल सकते हैं कंटिन्यूटी की कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए 0 पे, मतलब क्या f ऑफ 0 पॉजिटिव, आई मस्ट राइट f ऑफ 0 नेगेटिव शुड बी इक्वल्स टू f ऑफ 0 पॉजिटिव एंड दे शुड बी इक्वल्स टू द वैल्यू ऑफ द फंक्शन f ऑफ 0, तो क्या ये कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए, मतलब f ऑफ 0 नेगेटिव और f ऑफ 0 पॉजिटिव बराबर आने चाहिए, मतलब आपका LHL और RHL और फंक्शन की जो वैल्यू है वो तीन बराबर आनी चाहिए 0। तो आपको सवाल में क्या करना पड़ेगा, एक बार LHL निकालना पड़ेगा, देखना पड़ेगा उसकी क्या वैल्यू आएगी, RHL देखना पड़ेगा, और जो LHL RHL की वैल्यू आएगी अगर वो बराबर आती है तो फिर वही वैल्यू अल्फा की भी बराबर हो, तो अपन LHL बेटा फाइंड करेंगे इसमें सवाल में, है ना। अब थोड़ा सा बस आपको इसमें चीजें क्या समझनी पड़ेगी कि जो फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x का अगर आपने ग्राफ देखा होगा, फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x का अगर आप ग्राफ बनाओगे, अगर अपन फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x की बात करते हैं, या चलो आप ग्राफ से नहीं समझना चाहते हैं, तो आपने पता होगा कि फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x एक ऐसा फंक्शन होता है, तो आपको बस थोड़ा सा ऐसा समझना पड़ेगा जब हम LHL की बात करेंगे, we will talk about LHL, मतलब मैं बात कर रहा हूँ जीरो नेगेटिव, so my x is actually less than zero, तो जब x की वैल्यू जीरो से छोटी होती है बेटा, तो आप मुझे बताइए कि फंक्शन क्या बनेगा, ये बेसिकली फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x कैसा दिखेगा फंक्शन, तो जीरो से छोटी चीज का जो ग्रेटेस्ट इंटीजर होता है वो माइनस वन होता है, मतलब आपका जो फंक्शन होगा वो x प्लस वन अपीयर होगा, द फंक्शन विल अपीयर एज x प्लस वन। और जब आप RHL की बात करोगे, व्हेन वी टॉक अबाउट RHL, मतलब जब हमारा x जीरो से बड़ा होगा, तो जो आपका फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x है उसकी डेफिनेशन क्या हो जाती है, x माइनस ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ जीरो पॉजिटिव, मतलब x ही हो जाता है। तो बस इस चीज का हम थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x को हम उसकी डेफिनेशन यूज करेंगे यहां, ठीक है, तो LHL और RHL में ऐसे उसकी डेफिनेशन बदलेंगे। सो आई हैव ऑलरेडी सॉल्व दिस क्वेश्चन, यू कैन सी द लिमिट का सवाल है, एक तरह से लिमिट हमें सॉल्व करनी है।
तो देखते हैं f of 0 negative, मतलब पहले हम LHL solve करते हैं, तो देखो यहाँ पे mention भी है कि as x tends to 0 negative, the definition of fractional part of x is simply x, तो fractional part of x, x ही हो जाता है, okay? Okay, थोड़ा सा इसमें मैंने चीजें उल्टा लिख दिया बेटा, इसको हम करेक्ट कर लेते हैं यहाँ पे, okay, ये जो चीज है ना, ये f of 0 positive होनी चाहिए, ठीक है, ये लिमिट्स को अब f of 0 पॉजिटिव कर करेक्शन कर लेंगे अपन यहां पे, तो ये f of 0 पॉजिटिव हो जाएगा क्योंकि 0 पॉजिटिव पे डेफिनेशन ऐसे ना साइन चेंज हो जाएगा, जस्ट अस तो हर जगह हम इसको क्या कर देंगे 0 पॉजिटिव, ठीक है, 0 पॉजिटिव, 0 पॉजिटिव, 0 पॉजिटिव, so everywhere it will become, ठीक है, अपन इसको करेक्ट करते हैं एक बार, हर एक स्टेप में अपन साथ साथ में इसको करेक्ट करते हैं, तो देखिए हमने पहले f of 0 पॉजिटिव निकाला, मतलब RHL की बात करी, ठीक है बेटा, तो RHL की बात करी तो फंक्शन की डेफिनेशन x हो गई, है ना, तो आपने सिंपली क्या करना है बेटा, cos inverse of जहां जहां फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x है वहां x रख देंगे, है ना, आपने x रख दिया तो देखो नीचे x माइनस एक्स क्यूब है ना, उसको आप x कॉमन लोगे तो 1 माइनस x 1 प्लस x हो जाएगा, जो जो डेफिनेट वैल्यू बन रही है वो हम डेफिनेट वैल्यू इसमें लिख सकते हैं, मतलब जब आप डेफिनेट सारी वैल्यूज निकाल लोगे, साइन इनवर्स 1 जैसे पाई बाई 2 है, साइन इनवर्स 1 ये पाई बाई 2 है ना, ये पाई बाई 2 हम अलग कर लेंगे, नीचे ये 1 हो जाएगा दोनों वैल्यू, अब आपके पास सवाल जो रह जाएगा वो सिर्फ कितना रह जाएगा बेटा, दिस मच विल बी द क्वेश्चन, कॉस इनवर्स ऑफ 1 माइनस एक्स स्क्वायर बाई एक्स, ये एक 0 बाय 0 का फॉर्म बनेगा अगर आप 0 पुट करोगे, तो हम इसको फिर आगे कैसे सॉल्व कर सकते हैं, एल ऑपिटल सिंपल, आपने एल ऑपिटल लगाया cos इनवर्स ऑफ 1 माइनस x स्क्वायर बाय x, तो cos इनवर्स का भी डिफरेंशिएशन करा और नीचे x का भी करा, डिफरेंशिएशन करने के बाद आप थोड़ा सा और सिंपलीफाई करोगे, कॉमन फैक्टर रिड्यूस करोगे, तो आंसर अपने आप क्या आ जाएगा, पाई बाय रूट 2 आ जाएगा, so the answer will come as pi by root, ठीक है, ठीक, तो हमने देखा कि यहाँ पे जो हमारा बेसिकली RHL है उसकी वैल्यू आ गई pi by root, अब अगर हम लेफ्ट हैंड लिमिट निकाल दें, जैसे हमने f of 0 पॉजिटिव निकाला राइट, तो अब हमें f of 0 नेगेटिव निकालना पड़ेगा, 0 नेगेटिव पे अगर हम बात करेंगे, जैसे ही x 0 नेगेटिव पे जाता है, जैसे x 0 नेगेटिव पे जाता है तो मैंने कहा था फंक्शन हो जाता है x प्लस 1, तो यहाँ पे आप सब जगह 0 नेगेटिव कर लीजिए बेटे, इसमें थोड़ा सा कैलकुलेशन करते हैं, गलत लिख दिया मैंने, ठीक है चलो कोई बड़ी बात नहीं है, सिर्फ रिप्रेजेंटेशन चेंज हुआ है, ओके, सो 0 नेगेटिव पे फंक्शन क्या हो जाएगा, 1 प्लस x, तो जहां जहां फ्रैक्शनल पार्ट ऑफ x है वहां पे 1 प्लस x, सिंप्लीफाई करोगे आप तो देखिए आपको cos inverse of this step you will find, sin inverse of minus x मिल जाएगा बेटा, अगेन हम क्या करेंगे, जो जो भी हमें डेफिनेट वैल्यू मिल रही है, जैसे cos inverse 0 है इसके बारे में हमें पता है वो हमने लिख दिया, तो जो जो डेफिनेट होती जा रही है वैल्यू वो हम डेफिनेट वैल्यू निकाल रहे हैं, आखिरी में आपके पास क्या रह जाएगा बेटा, दिस वन sin inverse x by x, और ये हमने पढ़ा है कि sin inverse x by x when x is very small the limit tends to what, 1, आप जब सॉल्व करोगे तो ये वैल्यू आपकी पाई बाय 4 है, मतलब बेसिकली एक वैल्यू पाई बाय रूट 2 आ रही थी और एक वैल्यू पाई बाय 4, तो LHL RHL ही बराबर नहीं आ रहे हैं, तो फंक्शन कंटीन्यूअस तो हो ही नहीं पाएगा, मतलब अल्फा की क्या वैल्यू चूज करोगे उससे फर्क ही नहीं पड़ता है, क्योंकि ये नॉन रिमूवेबल डिसकंटिन्यूटी हो रही है ना, जंप डिसकंटिन्यूटी का केस है, तो LHL RHL ही अनइक्वल है, तो नो सच वैल्यू ऑफ अल्फा एग्जिस्ट, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो जाएगा कि नो सच वैल्यू ऑफ अल्फा एग्जिस्ट, क्वेश्चन थोड़ा सा कैलकुलेशन वाइज लेंथी है, तो हम इसको थोड़ा सा लेंथी में डालेंगे, इसको अपन लेंथी की कैटेगरी में डालेंगे, और लेंथी है तो फिर समझ में आ ही जाता है कि टफ हो जाता है, ठीक है, कंसेप्चुअली इजी था बट हाँ दिस इज अ लेंथी क्वेश्चन, ठीक है, ऑलराइट, सो दिस वाज अ गुड क्वेश्चन आई विल से, नाउ वी हैव दिस क्वेश्चन नंबर 10 विद अस, ठीक है, देख लेते हैं बच्चों क्या है सवाल,
So the question says that let C1 be the curve obtained by the solution of the differential equation this, and C2 be the solution of another differential equation. If both the curves passes through 1, 1, then the area enclosed by the curve C1 and C2. So once you understand this question, it literally appears to be a lengthy one, क्योंकि आपको पहले सवाल में देखो क्या करना है, दो differential equation दिए, पहले दोनों को solve करना है. दोनों को सॉल्व करके कर्व आइडेंटिफाई करनी, फिर आपको दोनों कर्व का जो एरिया इनक्लोज्ड है वो निकालना है. तो सवाल लेंथी है, देखते से समझ में आ रहा है कि हमें पहले तो डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व करनी पड़ेगी. अच्छा, ये जो डिफरेंशियल इक्वेशन भी है, आप ये देख सकते हो कि होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन है ना? तो हम क्या करेंगे, दोनों डिफरेंशियल इक्वेशंस को बेटर सॉल्व कर लेंगे. सो लेट्स ट्राई टू सॉल्व बोथ द डिफरेंशियल इक्वेशन. सो व्हाट इट इज गिविंग, सो फॉर द कर्व वन जो डिफरेंशियल इक्वेशन दे रखी है ना, आप देख सकते हो होमोजेनियस डिफरेंशियल इक्वेशन का फॉर्म है ये. ऊपर भी एक सेकंड डिग्री का फंक्शन है, नीचे भी एक सेकंड डिग्री का फंक्शन है, जिसको हम कैसे सॉल्व करते थे, y को vx पुट करके, तो dy by dx is v plus x dv by dx, ऐसा हमने सीखा है सॉल्व करना होमोजेनियस डिफरेंशियल इक्वेशन. तो डिफरेंशियल इक्वेशन कोई टफ नहीं है, वो एक बहुत ही स्टैंडर्ड सी डिफरेंशियल इक्वेशन है. बट हाँ, थोड़ा सा आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा, पूरा इंटीग्रेशन करना पड़ेगा. जब आप कर्व फाइनली you know, you will integrate, तो आपको इस तरह से differential equation का solution मिलेगा, जिसमें constant of integration कैसे पता करोगे? बोला है कि curve 1, 1 से pass out होती, तो आपको c की value मिल जाए. Solve करने पे you will finally get your curve 1. मतलब curve 1 एक circle है, है ना? अब हम curve 2 की बात करेंगे, तो curve 2 की differential equation बिल्कुल similar है curve 1 से, लेकिन आपको सॉल्व तो बेटा पूरा करना ही पड़ेगा. फिर से v को y by x पुट करो, फिर से v को क्या पुट करेंगे हम, y by x. जब v को y by x पुट करोगे, सॉल्व करोगे, c की कंडीशन मतलब वो 1, 1 हम इसमें पुट करेंगे. देखो हमने पूरा सॉल्व किया है ना, इंटीग्रेट किया, यहाँ पे ये इंटीग्रेशन बनेगा 1 - v² / पार्शियल फ्रैक्शन लगाया, सॉल्व किया, इंटीग्रेशन आया, 1, 1 इसमें सब्स्टिट्यूट किया, c की वैल्यू आ गई. कर्व टू फाइनली हमें ऐसी मिल गई, ये हमें कर्व टू मिल गई. अभी हमारा क्वेश्चन कंप्लीट नहीं हुआ है, क्योंकि अभी हमने बोला है कि एरिया एनक्लोज्ड क्या है वो निकालना है. तो बेटा जब आप इन दोनों कर्व्स को देखोगे, तो ये सर्कल पासिंग थ्रू ओरिजिन है, और एक का सेंटर एक्स एक्सिस पे, एक का सेंटर वाई एक्सिस पे, तो ये इस तरह का थोड़ा इसका डायग्राम बनता है अगर आप देखो. और ये जो शेडेड एनक्लोज्ड एरिया है, ये हमें निकालना है. आप देखो ये एरिया मैंने कैसे निकाला है, एक y इक्वल टू x लाइन बनाई और उसके अबाउट सिमेट्रिक है ये कर्व, तो हमने जो रिक्वायर्ड एरिया इसको 2 times लिखा है इस ऊपर वाले एरिया के, कि जो ऊपर वाले जो एरिया आएगा ऊपर वाले पोर्शन का, बस उसका 2 times कर दिया. तो वो कैसे निकाला हमने एरिया, जो सर्कल 1 है, सो दिस इज माई सर्कल 1, दिस इज कर्व 1, तो ये हमारी कर्व 1 है, और माइनस ये हमारी कर्व 3. कर्व 3 मैंने किसको बोला, y इक्वल टू x लाइन. तो कर्व 1 के नीचे का एरिया माइनस लाइन के नीचे का एरिया, जो भी बचेगा वो आपका ये एरिया आएगा, तो इसका 2 times कर दूंगा. तो अब आपको पहले ये भी सॉल्व करना पड़ेगा, इसमें भी कौन सा केस लगेगा, रूट क्वाड्रेटिक. आपको रूट क्वाड्रेटिक को सॉल्व करना पड़ेगा. रूट क्वाड्रेटिक को सॉल्व करके जब आप सॉल्व करोगे, तो फाइनली आपका आंसर क्या आएगा. सो ये जो एक सवाल है, सवाल में कंसेप्चुअली इजी है, बट सवाल बहुत लेंदी है. ऐसे सवाल बेटा सॉल्व करते टाइम वेस्ट ना करें, इनको लास्ट के लिए रखें. इनफैक्ट मतलब आप बिल्कुल लास्ट में ही इनको ट्राई करें, क्योंकि समझ में आ रहा है दोनों कर्व सॉल्व करना है, फिर इंटीग्रेशन करना है. It's kind of a lengthy question, है ना? आप इसमें उलझ सकते हो, तो ये lengthy सवाल में माना जाएगा. देखो अभी हमने easy करे, अभी लगातार 2 lengthy सवाल आ गए, इसके पिछले वाला भी lengthy सवाल याद आ रहा. So let's move to the next question. So we have now, this is a question of inverse trigonometry. आपको बेटा इसमें बोला है कि x की वैल्यू फाइंड करनी है, और एक इक्वेशन हमें दे रखी है, सिंपल, साइन इनवर्स ऑफ दिस प्लस साइन इनवर्स ऑफ दिस इक्वल्स टू दिस.
बेटा जो सम ऑफ एंगल्स की प्रॉपर्टी होती है इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री में, सारी चीजें साइन इनवर्स में है, तो आप नॉर्मल साइन इनवर्स की प्रॉपर्टी का कंसेप्ट इसमें लगा सकते हो. आपने पढ़ा होगा साइन इनवर्स की एक प्रॉपर्टी होती है दैट यू नो साइन इनवर्स एक्स प्लस साइन इनवर्स वाई इज इक्वल्स टू व्हाट, साइन इनवर्स ऑफ एक्स अंडर रूट ऑफ 1 माइनस वाई स्क्वायर प्लस वाई अंडर रूट ऑफ. इनकी कुछ रेस्ट्रिक्शंस भी होते हैं एक्स और वाई. तो फॉर्मा व्हाट वी विल बी डूइंग इज हम विदाउट रेस्ट्रिक्शंस को सॉल्व कर लेंगे. जो भी आंसर आएंगे हम एक बार आंसर्स को वेरीफाई करके चेक कर लेंगे कि हमारा सेटिस्फाई हो रहा है कि नहीं. ठीक है, केसेस बना के भी कर सकते हो, बट इट्स बेटर कि हम डायरेक्ट सॉल्व करें और फिर जो भी आंसर्स हैं उसको वेरीफाई कर ले, है ना. चल तो इक्वेशन आपको दे रखी थी साइन इनवर्स ऑफ दिस प्लस साइन इनवर्स ऑफ दिस. हमने बेटा फॉर्मूला अप्लाई किया, देखो एक्स अंडर रूट ऑफ 1 माइनस वाई स्क्वायर प्लस वाई अंडर रूट ऑफ 1 माइनस एक्स. जब आप साइन इनवर्स है, इधर भी साइन इनवर्स है, दोनों तरफ साइन लोगे तो इनवर्स फॉरवर्ड प्रॉपर्टी से आप डायरेक्टली इक्वेट कर सकते हो आर्ग्यूमेंट्स को. इस आर्ग्यूमेंट में रूट की टर्म्स है, थोड़ा सा सिंप्लीफाई करोगे एक तो आपको यहाँ से x कॉमन निकल जाएगा, तो एक तो समझ में आ जाएगा x इक्वल टू जीरो जो कि सेटिस्फाई भी कर रहा है. तो एक सॉल्यूशन तो यही मिल गया आपको. अब आपको क्या करना है बेटा, इस इक्वेशन को करना है सॉल्व. जब स्क्वायर रूट्स के अंदर इक्वेशन होती है तो स्क्वायरिंग करके ही सॉल्व किया जा सकता है. स्क्वायरिंग करोगे एक बार, पहले आप इस तरफ लेके आ गए इसको, स्क्वायरिंग किया, कैलकुलेशन थोड़ा सा टिपिकल है इसका. आई विल से दिस इज अगेन अ लेंथी क्वेश्चन इन टर्म्स ऑफ कैलकुलेशन, क्योंकि स्क्वायरिंग करनी है, रूट हटाने हैं, है ना. वैल्यूज भी आप देखो 20 मतलब 16 इनटू 25 इस तरह से है. सॉल्व करोगे तो आपको अंडर रूट ऑफ दिस वैल्यू इक्वल्स टू 4 मिलेगी. फिर से स्क्वायरिंग करोगे, फाइनली एक्स स्क्वायर की वैल्यू प्लस 1 और माइनस, दोनों वैल्यू प्लस 1 माइनस 1 और 0 जब डालोगे पेरेंट इक्वेशन में सब सेटिस्फाई करेगी. नंबर ऑफ सॉल्यूशन 3 आ जाएंगे. आप कितना आ जाएंगे बेटा, 3 विल बी द नंबर ऑफ सॉल्यूशन. नाउ आई विल से दैट दिस क्वेश्चन इज अगेन इट्स अ लेंथी, क्योंकि है लेंदी, इट इज लेंदी, ये भी लेंदी सवाल है. तो कैलकुलेशन वाइज वेरी लेंदी, अदरवाइज कंसेप्चुअली तो हमें पता है इसमें करने के. ठीक है, सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. ओके, सो नाउ वी हैव दिस क्वेश्चन फ्रॉम डिफरेंशियल कैलकुलस, जैसा कि हम देख पा रहे हैं. और ये सवाल एक्चुअली बेटा एक अच्छा सवाल भी है. इस टाइप के क्वेश्चंस यूजुअली एडवांस में पूछे जाते हैं, इनफैक्ट पूछा भी गया हुआ है इसका सिमिलर टाइप का क्वेश्चन एडवांस में पूछा हुआ है, बस यहाँ पे थोड़ा सा हमने वैल्यूज को चेंज किया. ठीक है, तो देखते हैं क्या है ये सवाल. लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड. बोला है कि एक फंक्शन है एफ फंक्शन फ्रॉम सेट एस टू एस, ओके, ट्वाइस डिफरेंशियबल फंक्शन है और उसकी डेफिनेशन उसमें एक दे रखा है कि कोई फंक्शनल इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है. जी एक और फंक्शन बनाया है बेटा जो कि लॉग ऑफ एफ एक्स बोला है और आपसे पूछा है कि व्हाट इज द मैग्नीट्यूड ऑफ जी डबल डैश 5 माइनस जी डबल डैश. तो एक चीज तो समझ में आ गई कि जी डबल डैश 5 की बात की तो हमें तो जी डबल डैश तो निकालना ही पड़ेगा पहले. तो एफ एक्स और जी एक्स में रिलेशन है ना, कैसे हम फाइंड कर सकते हैं जी डैश एक्स कैसे फाइंड कर सकते हैं या जी डबल डैश एक्स कैसे फाइंड कर सकते हैं, उस पर हमारा थोड़ा सा फोकस रहेगा इस सवाल में. So we will be focusing on that. Okay. So देख लेते हैं. We'll start with the very first condition. देखो हमें f of x plus 1 दे रखा है x times of f(x), है ना बच्चों? तो और gx हमें क्या दे रखा है ln of f(x)। अब हमने क्या किया बेटा, यहाँ पे लगाया replacement property का concept. हमने x की जगह replace कर दिया x plus 1. So we have replaced x with x plus 1. तो हमें g of x plus 1 will become ln of f of x plus 1. f of x plus 1 की जगह x fx लिख दिया, log की property से ln x अलग कर दिया और ln of fx अलग कर दिया. ln of fx वापस से gx बन जाएगा. तो आपको एक बहुत बढ़िया ऐसी equation यहाँ पे मिल जाती है कि g of x plus 1 minus gx is ln x. बस अब इसी equation से हम सारा question solve करें. Differentiate कर दो अब above equation. तो आपको g dash of x plus 1 minus g dash x is equals to 1 by x.
अगेन डिफरेंशिएट कर देंगे तो आपको ये मिल जाएगा. तो हमें जी डबल डैश एक्स प्लस वन माइनस जी डबल डैश एक्स के बारे में पता चल गया. अब देखो x और x प्लस वन ये कंजुगेटिव है और हमसे g डबल डैश 5 और g डबल डैश 1 पूछा था. तो 5 और 1 तो कंजुगेटिव नहीं है पर हम वहां तक पहुंच सकते हैं. हम एक बार x को 1 पुट करो, 2 पुट करो, 3 पुट करो, 4 पुट करो. तो आप जैसे ही x को एक बार 1 पुट करोगे तो आपको ये सारी इक्वेशंस मिलती जाएंगे. ये सब हमें c से ही मिल रही है बेटा. इसके अंदर हमने एक बार 1 पुट किया तो g डबल डैश 2 माइनस g डबल डैश 1 इज माइनस 1 बाय 1. जब इन सबको ऐड करते हो तो क्या होता है, टेलीस्कोपिक नेचर में बन जाती है, ये सारे तो कैंसिल आउट हो जाते हैं. हमारे पास फाइनली g डबल डैश 5 माइनस g डबल डैश 1 वो आ जाता है इन सब का एडिशन. माइनस साइन कॉमन ले लिया, नॉर्मल सॉल्व करोगे, मैग्नीट्यूड पूछा है, माइनस हट जाएगा, आंसर विल बी दिस. सवाल अच्छी कैटेगरी का है, दिस इज अ गुड क्वेश्चन. ठीक है, एक अच्छा सवाल. तो आंसर क्या आ जाएगा बेटा, 205 अपॉन, इसको मैं किस कैटेगरी में डालूंगा, मीडियम की कैटेगरी. टफ लिख देता हूं फॉर मोस्ट ऑफ द पीपल, अदरवाइज मीडियम. अगर आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस प्रैक्टिस किए होंगे तो आपने इस टाइप का सवाल जरूर एनकाउंटर किया. ओके चलो, Okay, अभी हम देख रहे हैं कि कुछ क्वेश्चंस लेंदी आ रहे हैं हमें लगातार, है ना. तो लेंदी की तरफ थोड़ा सा हमारा इंक्लिनेशन जा रहा है. देखो लाइन से आपको कुछ क्वेश्चंस लेंदी आए, 3-4 क्वेश्चंस. सो व्हाट इज द 13th क्वेश्चन. सो 13th क्वेश्चन, नाउ इट्स काइंड ऑफ अ रिलैक्स. आप सवाल देखोगे अगर तो आपको समझ में आएगा कि इक्विवेलेंस रिलेशन का क्वेश्चन है, मतलब सेट थ्योरी का ये क्वेश्चन है. इक्विवेलेंस equivalence relation, हम पढ़ते हैं relations के अंदर. तो आपको दे रखा है कि एक set है और ऐसा बोला है कि AB और CD का एक कोई तो relation है, equivalence relation. और relation कैसे define कर रखा है कि AD is equals to BC. तो बोला है कि ऐसे कितने ordered pair होंगे जो 4,3 से satisfied होंगे. मतलब आपको basically बताना है कि 4,3 से ऐसे कितने ordered pair हैं जो ये relation को satisfy करते हैं कि जब मैं AD equal to BC हो जाए. बहुत आसान सा सवाल है बेटा. 4,3 को हमने मान लिया कि मान लीजिए सी कॉमा डी कोई ऐसा ऑर्डर्ड पेयर है जिससे वो रिलेट करता है. तो अकॉर्डिंग टू द डेफिनेशन ए इंटू डी और बी इंटू सी, जब आप लगाओगे तो 4D की वैल्यू 3C के बराबर आनी चाहिए. हमें ऐसे सी और डी ढूंढने, हमें ऐसे सी और डी ढूंढने जहां से डी किसके बराबर आ जाए, 3C/4. और ये चीज का ध्यान रखना है कि डी और सी दोनों ही किसमें बिलोंग करने चाहिए, हमारे गिवन सेट. तो बेटा आप थोड़ा सा नॉलेज लगाओ कि डी भी एक इंटीजर है और डी अगर 3C/4 आ रहा है तो क्या सी को 4 का मल्टीपल ही होना पड़ेगा क्या, तभी तो डी भी एक इंटीजर टर्न आउट होगा, राइट. तो जब आप पॉसिबल सी की पॉसिबल वैल्यूज तो मल्टीपल ऑफ 4 ही हो सकते हैं, तो 4 के सारे मल्टीपल्स जो जो पॉसिबल हैं, और जब डी भी एग्जिस्ट कर जाए तो हम उतने ऑर्डर पेयर लिस्ट कर देंगे. तो आप देखोगे तो ये 7 ऑर्डर पेयर लिस्ट कर सकते हैं, आंसर इसका 7 आ जाएगा. कुछ लेंथी क्वेश्चंस के बाद हम ये कहेंगे कि ये डेफिनेटली इजी क्वेश्चन, आंसर क्या आ जाएगा, 7. ओके बच्चों, लेट्स सी द नेक्स्ट क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन समझते हैं. देखिए सवाल क्या है, एक बार रीड कीजिए सवाल, जस्ट रीड द क्वेश्चन. Alright, so ऐसा दे रखा है कि XYZ एक आर्बिट्री पॉइंट है जो किसी प्लेन पे लाई करता है, और वो प्लेन कहाँ से पास होता है, इन 3 पॉइंट से पास होता है. तो देयर इज एन एक्सप्रेशन, उसकी वैल्यू पूछी. बेटा थोड़ा सा अगर आप इसमें ऑब्जर्व करोगे तो ये जो प्लेन है, ऐसा बोला है कि ये जो प्लेन है कहाँ से पास होता है, एक पॉइंट तो आपको ऐसा बोला है कि प्लेन पे वो है 42,0,0 ना. तो अगर अपन ये अपना 3D स्पेस लेते हैं तो एक पॉइंट आपको बोला है 42,0,0,
एक पॉइंट आपको बोला है 0.42.0, एक पॉइंट हमें बोला है 0.0.42। अगर आप थोड़ा सा नॉलेज इसमें अप्लाई करें तो देख सकते हो कि जो ये प्लेन की इक्वेशन होगी ना वो इंटरसेप्ट फॉर्म में निकाली जा सकती है बड़ी इजीली, क्योंकि हर एक्सिस पे 42 लेंथ का इंटरसेप्ट बन रहा है। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि प्लेन की इक्वेशन तो क्या हो जाएगी, x/42 + y/42 + z/42। That means our equation of plane will become x + y + z = 40. अब आपसे सवाल में पूछा है कि x, y, z एक arbitrary point है, है ना? तो आप बताइए x-11, y-19, z-12 ऐसे करके एक relation दे रखा है, उसके बारे में पूछा है कि देखो दो तरीके से कर सकते हैं। Method one मैंने यहाँ पे इसलिए लिख रखा है क्योंकि आपको एक चीज तो पता चल गई कि x + y + z कितना है, 42 है। तो आप एक्स वाई जेड की वैल्यू अज्यूम कर लो और ऐसी वैल्यू अज्यूम कर लो जो इस 11, 19 और 12 के आसपास। जैसे अगर आपकी इच्छा है तो हम एक्स को 10 ले सकते हैं, है ना, और वाई को 20 ले सकते हैं, है ना। जैसे हमने बोला कि एक्स को क्या कर लो, 10 ले लो, वाई को 20 ले लो और जेड को कितना ले लेंगे। पर देखो हम जेड को 12 नहीं लेंगे, इससे हमारा थोड़ा सा आंसर अनडिफाइंड आ सकता है, तो थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं अपन, इधर 22 ले लेते हैं, तो कितना हो जाएगा, 32 हो जाएगा, और z को भी 10 ले लेते हैं। इस तरह से हमारा चीजें हम ले सकते हैं और आप बस यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो तो 3 प्लस आपको बस यहाँ पे पुट करना है और आपका आंसर आ जाएगा। भाई x माइनस 11 है तो कितना आ जाएगा, 10 माइनस 11 यानी -1 हो जाएगा बेटा, ठीक है। और y माइनस 19 यानी 22 माइनस 19 करोगे तो कितना हो जाएगा, आप ऐसा भी कर सकते हो इसको 21 ले लो और z को क्या ले लो, 11, तो 10, 20, 30, 40, थोड़ा सा आसान हो जाएगा। तो 21 माइनस 19 कितना हो जाएगा, 2 का स्क्वायर, ठीक है, और z माइनस 12 यानी 11 माइनस 12 यानी -1, तो यहाँ पे सिर्फ 1 ही आ जाएगा। फिर y माइनस 19, y माइनस 19 यानी फिर से 2 आ जाएगा बेटा यहाँ, और z कितना है, 11 माइनस 12 तो नीचे 1 आ जाएगा और इधर भी 1 ही आ जाएगा, ठीक है। और फिर यहाँ पे आपके पास क्या है, z माइनस 12, तो z माइनस 12 यानी ऊपर -1 आ जाएगा बेटा और नीचे क्या जाएगा, x माइनस 11 यानी वो 1 ही हो जाएगा, और y माइनस 19, y माइनस 19 यानी कितना हो जाएगा आपका, 2 हो जाएगा। तो आप जब देखोगे इसको सॉल्व करोगे तो ये 3, अच्छा और आगे इसमें भी दे रखा था ये x प्लस y प्लस z है 42, है ना, और ये 14 है, और यहाँ पे देखो ये x माइनस 11 भी -1 आएगा और ये भी -1 आएगा और ये आ जाएगा आपका 2। इसे सॉल्व कर लो, ये 3 टाइम्स आता है 14 के टेबल, है ना, तो देखो 3 है और ये -1/4 हो जाएगा, मतलब ये -1/4 हो जाएगा और ये 2 हो जाएगा और ये -1/2 हो जाएगा और माइनस ऑफ यहाँ पे कितना आ जाएगा, -3/4। इसको आप सॉल्व करके देख लो, 2 - 1/2, देखो 2 - 1/2 कितने होते हैं, वो होते हैं 3/2, तो ये तो कट ही जाएगा, है ना। तो आंसर आपका कितना आ रहा है यहाँ पे, एक मिनट में इसको, y माइनस 19 है ना, z माइनस 12, ठीक है, इधर आ रहा है -1 स्क्वायर, ये 20, 30, 40, 42 ही हो रहा है ना, करेक्ट है ये भी। देयर आर वी लैकिंग z माइनस 12 व्हिच इज -1, x माइनस 11 व्हिच इज -1, सो द माइनस इट माइनस ऑफ 3/2, 21 माइनस 19 व्हिच इज टू, करेक्ट इज माइनस ऑफ 3/2, तो हम गलत कर रहे हैं बेटा सवाल, -1/2 = 2, अच्छा, ठीक है, तो यहाँ पे ये -1/4 आ रहा है, ये कैलकुलेशन गलत है, दिस इज -1/4, सो नाउ वी कैन अगेन कैलकुलेट इट। तो देखिए -1/4 - -1/4 इज -1/2, है ना, तो -1/2 एंड -3/2 इज -4/2, यानी ये पूरा वैल्यू ही कैंसिल होगा, तो आपके पास सिर्फ क्या रह जाएगा, 3, तो आंसर क्या रह जाएगा, ये तो एक मेथड, ठीक है। थोड़ा सा कैलकुलेशन आपको ध्यान रखना होगा कि आप ऐसे एक्स वाई जेड की वैल्यू लें। दूसरा इसका क्या तरीका हो सकता है वो देख लेते हैं, व्हाट कैन बी द मेथड टू।
मेथड टू ये हो सकती है कि जैसे बेटा हमने प्लेन की देखो इक्वेशन निकालनी है ना, अब अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करोगे कि जो सवाल के अंदर 11, 19 और 12 दे रखा है उसका सम भी 42 ही होता है, तो हम ऐसा देख सकते हैं कि x माइनस 11, y माइनस 19, z माइनस 12 को 0 के बराबर लिख सकते हैं यहाँ से x plus y plus z equals to 42 से। अच्छा सवाल है ये, दूसरा मेथड इसका एलजेब्रा का मैनिपुलेशन है, तो हमने x माइनस 1 को a बोल दिया, y माइनस 19 को b बोल दिया और z माइनस 12 को c बोल दिया, तो हमें एक चीज पता चल गई कि a plus b plus c 0 है, और a plus b plus c जब 0 होता है तो हम एक आइडेंटिटी का यहाँ पे आगे यूज करेंगे कि ए क्यू प्लस बी क्यू प्लस सी क्यू माइनस 3abc 0 होता है। ठीक, अब जो हमें वैल्यू निकालनी थी उसको हमने ए बी सी के टर्म्स में चेंज कर दिया, तो ये a अपॉन बी स्क्वायर सी स्क्वायर, बी अपॉन ए स्क्वायर सी स्क्वायर, सी अपॉन ए स्क्वायर बी स्क्वायर माइनस x plus y plus z की जगह 42 रख दिया, 14 times of abc, इसको solve करोगे तो numerator में बन जाएगा aq plus bq plus cq minus 3, जिसकी value 0 है क्योंकि a plus b plus c 0, तो answer क्या जाएगा, तो ऐसे भी इसको solve किया जा सकता है। सवाल अच्छा है, I will say it's a good question, और हम इसको definitely medium की category में डालेंगे, अच्छा सवाल है, this is a good question, आगे बढ़ते। Okay, so 15th question, what does it say? So if the point of intersection of the ellipse and the circle lie on the curve, then B is equal. मतलब बोला ellipse का और circle का जो point of intersection है वो इस curve पे lie करता है, तो B की value बताओ. That means सीधा सा ये हो गया कि तीनों ही curve एक ही point पे intersect कर रहे हैं, क्योंकि अगर दो का point of intersection तीसरे पे lie करता है, मतलब तीनों curve एक ही point से गुजर रही है ना? तो आप बहुत इजीली इसको सॉल्व कर सकते हो, देखिए सारी चीजें y square, x square, y square, x square में, तो हम ऐसा बस हमें पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना है, वहां से हम x और मतलब b के बारे में पता इजीली कर सकते हैं, तो लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट वी आर गोइंग टू डू। मैंने कर्व 1 बोला, कर्व 2 बोला और कर्व 3 बोला बेटा, एक चीज तो क्लियर है कि हमने ऐसा बोल दिया कि तीनों एक ही पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगी, मान लो वो जो पॉइंट है वो क्या है x, y, तो x, y के लिए सॉल्व कर देंगे हम इसको, तो कर्व 2 को और कर्व 3 को जब आप सॉल्व करोगे तो आपको डायरेक्टली x स्क्वायर के बारे में पता चल जाएगा कि वो b है। अब x स्क्वायर b पता चल गया, y स्क्वायर हमें ऑलरेडी पता है कि वो 3 टाइम्स ऑफ b हो जाएगा, क्योंकि y स्क्वायर की वैल्यू कितनी है 3x स्क्वायर, तो आप सॉल्व करोगे फर्स्ट इक्वेशन में पुट करोगे तो सीधा b में एक क्वाड्रेटिक आ जाएगा, उस क्वाड्रेटिक को आप सॉल्व कर लेना, b की वैल्यू 12 आ जाएगी। क्वेश्चन में दे रखा है कि b की वैल्यू ग्रेटर देन 4, देखो ये b का आंसर क्या, सवाल इजी है, इट्स अ इजी क्वेश्चन, आप बहुत जल्दी इसको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, लेट्स सी द नेक्स्ट क्वेश्चन, नंबर 16 क्वेश्चन, कैलकुलस का एक सवाल और देखते हैं क्या दे रखा है सवाल। लेट f बी अ रियल वैल्यूड फंक्शन डिफाइंड ऑन over the set of R, except minus 1 and 1, given by fx, एक function दे रखा है बेटा आपको, 3 times of log of mod of x minus 1 upon x plus 1 minus, मतलब function का interval पूछा है, monotonicity का interval, increasing कब होगा ये पूछा है, when the function will be increasing, तो obviously बात है कि increasing function है, तो आपको f dash x को analyze करना है, f dash x की sign को ही समझना पड़ेगा, और जो end points होते हैं, उनको कब इंक्लूड करना है कब नहीं करना है उसके बारे में भी एक एक्स्ट्रा इसमें हमें अटेंशन देना होता है। ठीक है, तो बेटा सिंपल जो fx दे रखा है उसका f dash x निकाल लिया जाए, 3 टाइम्स ऑफ ln ऑफ mod ऑफ x minus 1 upon x plus 1 minus 2 upon x minus, तो चेन रूल लगेगा है ना, और आप जब इसको डिफरेंशिएट करोगे, सो मतलब सिंपल हमने पहले log फंक्शन का किया तो 1 by x, फिर वो जो x minus 1 upon x plus 1 है उसमें डिवीजन रूल लगा दिया, और इधर भी हमने कर दिया डिफरेंशिएट, तो डिफरेंशिएट करने पे लाइक व्हेन यू विल डिफरेंशिएट फाइनली आपका f dash x जो बन के आता है वो ये बन के आता है, तो इसको आप सिंपल क्या कर सकते हो, साइन स्कीम से इसको समझ सकते हो, वेवी कर्व मेथड लगा सकते हो, तो साइन स्कीम ऐसी होगी तो जहां जहां पॉजिटिव होगा साइन वहां पे फंक्शन इंक्रीजिंग होगा, और हम ये देख लेंगे कि कौन से पॉइंट्स को मैं इंक्लूड कर सकता हूँ, विच आर द पॉइंट्स दैट वी कैन इंक्लूड, वन हम करेंगे नहीं, वो डोमेन में नहीं है, माइनस वन भी डोमेन में नहीं है, तो वन और माइनस वन तो हट ही गए। ठीक है ना, हाफ के बारे में हमने पर समझ लिया कि हाफ को इंक्लूड करेंगे तो एफ डैश एक्स की वैल्यू जीरो होगी,
किसी एक पॉइंट पे हो रहा है तो चलता है, ऐसा है सिंगल पॉइंट पे हो सकता है, ठीक है। तो ऑप्शन चेक कर लो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा आपका, आई थिंक फोर्थ ऑप्शन ही आ रहा है, हाँ फोर्थ ऑप्शन आंसर हो जाएगा। सवाल को डाला जाएगा मीडियम कैटेगरी, ओके मीडियम कैटेगरी क्वेश्चन, ऑलराइट चलो लेट्स सी द नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके सो इट इज गिवन हियर दैट लेट सी बी द लोकस ऑफ द मिरर इमेज ऑफ अ पॉइंट ऑन द पैराबोला वाई स्क्वायर इक्वल टू फोर एक्स विद रिस्पेक्ट टू द लाइन y equal to x, then the equation of tangent to the curve at the point 2, 1. ठीक है, सवाल में ऐसा बोला है कि y square equal to 4x एक पैराबोला है और c जो है मतलब इस पैराबोला पे कोई पॉइंट है ना, उसकी y equal to x के अबाउट जब आप इमेज लेते हो तो वो c पॉइंट है बेसिकली, उसका लोकस आपको बताना है और वो जो लोकस मिलेगा उस पे 2, 1 पे जो टेंजेंट होगी उसकी इक्वेशन होगी। तो ये आसान क्वेश्चन में आ जाएगा क्योंकि बेटा आपने एक चीज पढ़ी है कि y इक्वल टू x के अबाउट जब भी हम y इक्वल टू x के अबाउट अगर आपको किसी पॉइंट के बारे में पता करना होता है तो उसके x और y कोऑर्डिनेट इंटरचेंज हो जाते हैं, मतलब अगर y स्क्वायर इक्वल टू 4x ऐसा बोला लेट सी बी द लोकस ऑफ द मिरर इमेज ऑफ अ पॉइंट ऑन, तो y स्क्वायर इक्वल टू 4x पे कोई पॉइंट होगा तो जब उसको y equal to x के अबाउट इमेज निकालोगे तो वो x square equal to 4y पे आ जाएगा, है ना? y square equal to 4x ऐसा होता है, y equal to x ऐसी होती है, y equal to x पे जब अपन इमेज लेंगे तो आपको क्या मिलेगा x square equal to 4y, इस तरह से you will get x square equal to 4y। तो इजी हो गया हमारे लिए c का लोकस निकालना, मतलब हमारी कर्व ये हो गई ना कि लोकस इस पे लाया कर रहा है, जो जो y square equal to 4x पे करेगा वो सब x square equal to 4y पे करेगा, तो हमने c का लोकस निकाल लिया वेरी इजीली x square equal to 4, और अब हमें 2, 1 पे टेंजेंट की इक्वेशन बतानी है। तो आपने पढ़ा होगा t equal to 0 is the concept to find the equation of tangent, जो कि आपको पता होना चाहिए कि x square basically इस तरह से अपन निकालते हैं x square equal to 4y है, तो x x1 equals to 4 times of y plus y1 by 2, मतलब कोई x1 comma y1 comma point, x1 comma y1 कोई इमेज का, ठीक है। ऑल राइट सो नाउ वी हैव दिस क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, समझ लेते हैं बेटा सवाल क्या दे रखा है, ठीक है। ज्योमेट्री से रिलेटेड लग रहा है सवाल, ए बी एंड सी तीन पॉइंट दे रखे और बोला है कि कोई एक लाइन है, हम इसका डायग्राम भी बना लेते हैं, लेट अस ट्राई टू मेक द डायग्राम। अब तो बोला बेटा ए बी सी कोई तीन पॉइंट है, देयर आर थ्री पॉइंट्स ए बी सी, एक लाइन है जो कि इंटरसेक्ट करती है ए सी को और बी सी को, तो देयर इज अ लाइन जो कि इंटरसेक्ट कर रही है किसको, ए सी को और बी सी को, एक पी पॉइंट पे और एक क्यू पॉइंट। बोला है कि ए वन बी द एरिया ऑफ द ट्राइंगल ए बी सी, तो ए वन तो जो है वो आपको बोला है बेटा कि एरिया है किसका, ट्राइंगल ए बी सी का, ओके वेरी गुड। और ए टू जो आपको बोला है वो क्या है, एरिया ऑफ ट्राइंगल पी क्यू सी, मतलब ये वाला ट्राइंगल है ना, ये वाला ट्राइंगल और एक पूरा अपना ए बी सी। तो एरिया वन तो आप इजिली निकाल सकते हो क्योंकि थीम कोऑर्डिनेट पता है, वो इजिली निकल जाएगा। एरिया टू निकालने में ज्यादा तकलीफ आएगी, पर आपको ना इसमें एक कंडीशन दे रखी है कि एरिया वन इज एक्चुअली इक्वल्स टू 3 टाइम्स ऑफ एरिया टू, और आई थिंक क्वेश्चन में पूछा है m की वैल्यू, तो अंडरस्टूड है कि m ही पूछेंगे, है ना। देखिए क्योंकि आपको एरिया वन तो निकाल सकते हो आप, सो एरिया वन इज इजीली कैलकुलेबल, एरिया टू के अंदर एक अननोन पैरामीटर आएगा जो कि ये m होगा, है ना, क्या होने वाला है, m होने वाला है, और इसलिए वो आपसे m की वैल्यू पूछ रहा है, एक रिलेशन भी दे रखा है। तो सवाल थोड़ा सा लेंथी होने वाला है क्योंकि आपको एरिया कंप्यूट करना है, कोऑर्डिनेट्स पता होने चाहिए आपको पी के और क्यू के। देखो एरिया वन तो कैलकुलेट हो जाएगा, ये जो एरिया टू है, ये जो लाइन है ना, ये वाई इक्वल टू एम एक्स है बेटा,
मतलब आपको ये पी के कोऑर्डिनेट पता होने चाहिए, क्यू के कोऑर्डिनेट पता होने चाहिए, सी के कोऑर्डिनेट तो बताइए। तो हम जो डिटरमिनेंट से निकालते हैं ना, एरिया ऑफ ट्राइंगल एक्स वन वाई वन वन एक्स टू वाई टू वन एक्स थ्री वाई थ्री वन, इसका डिटरमिनेंट और फिर उसका मॉड, वो एरिया होता है ना हाफ, मतलब हाफ ऑफ दिस। आपको पी के कोऑर्डिनेट निकालने पड़ेंगे और क्यू के कोऑर्डिनेट निकालने पड़ेंगे सवाल। और वो कैसे निकलेंगे, जो एसी की इक्वेशन होगी उसको आप क्या करोगे, वाई इक्वल टू एम एक्स के साथ साइमल्टेनियसली सॉल्व करोगे। ऐसे जो बीसी की इक्वेशन होगी उसको साइमल्टेनियसली हम सॉल्व करेंगे, तो आपको पी के कोऑर्डिनेट भी मिल जाएंगे और क्यू के कोऑर्डिनेट भी मिल जाएंगे, वो एम के टर्म्स में मिले। फिर आपको लगाना पड़ेगा फॉर्मूला एरिया कंप्यूट। जब एरिया मिल जाएगा तो कंडीशन लगाना ए वन इक्वल टू थ्री ए टू, तो एम की वैल्यू आएगी। देखो मैंने सॉल्व कर रखा है, अपन समझ। पहले तो एरिया वन निकाल लिया बेटा हमने, है ना, हाफ ऑफ डिटर्मिनेंट ऑफ दिस थिंग, मॉड ले लेना यहाँ पे, ऑटोमेटिक पॉजिटिव ही आ रहा है तो हमने 13 बाई 2 ही लिख रखा। एरिया वन पता चल गया। देखिए हमने कहा था एसी की इक्वेशन निकालो, एसी की इक्वेशन कैसे निकाली, टू पॉइंट फॉर्म पढ़ा होगा आपने, दो पॉइंट पता ही है हमें। बीसी की भी इक्वेशन निकाली है, टू पॉइंट फॉर्म से निकाल सकते हैं। एसी और बीसी की इक्वेशन मिल गई, तो वाई इक्वल टू एम एक्स के साथ मैंने क्या किया, इस एसी वाली लाइन के साइमल्टेनियसली सॉल्व किया, तो देखो पी के कोऑर्डिनेट्स आपको मिल जाए, मिल गए कोऑर्डिनेट्स। ऑन सॉल्विंग यू विल गेट दिस। ऐसे ही आप क्या करोगे, बीसी की इक्वेशन और वाई इक्वल टू एम एक्स इनको साइमल्टेनियसली सॉल्व करोगे तो आपको क्यू के कोऑर्डिनेट मिल जाएंगे एम के टर्म्स। फिर हम एरिया जो टू होगा वो हाफ ऑफ मॉड ऑफ यू नो दिस थिंग, ये एरिया आप किसके बराबर दे रखा है आपको, ए वन बाई थ्री के, क्योंकि बोला था ना ए वन इज थ्री टाइम्स ऑफ ए टू, तो 13 बाई 6 के बराबर, और मॉड लगा हुआ है यहाँ पे तो प्लस माइनस 13 बाई 6 आ जाएगा, क्योंकि मॉड हटेगा। और वैसे भी जब आप गिवन एरिया को इक्वेट करते हो तो हमेशा हम प्लस माइनस का केस लेके ही उसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो बेटा पूरी एम के अंदर एक इक्वेशन बनेगी, क्वाड्रेटिक बनेगी, एक बार प्लस साइन लोगे तो ये इक्वेशन बनेगी, एक बार माइनस साइन लोगे तो ये इक्वेशन बनेगी, दो क्वाड्रेटिक बनेगी, मतलब एम की चार पॉसिबल वैल्यू आ सकती है, लेकिन ये वाली क्वाड्रेटिक का जो डी है वो लेस देन जीरो है, डिस्क्रिमिनेंट, तो यहाँ से कोई रियल वैल्यू ही नहीं आने वाली है। एम यहाँ पे सॉल्व करोगे, एम की वैल्यू एक आएगी माइनस फोर बाई 15 और एक आएगी 1। सवाल में आपको बोला है कि एम ग्रेटर देन जीरो, तो आंसर क्या हो जाएगा, एम की वैल्यू 1, तो करेक्ट आंसर एम इक्वल टू 1। सवाल बहुत ही लेंदी है, मैंने ऑलरेडी सॉल्व कर रखा था, इसलिए आपको हो सकता है ये चीज समझ में ना आए इसकी लेंदीनेस, पर इट इज एक्चुअली लेंदी, क्योंकि आपको एसी की इक्वेशन निकालनी है, बीसी की इक्वेशन निकालनी है, फिर पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना है, देन यू हैव टू अप्लाई द, और इसको भी सॉल्व करना पड़ेगा अंदर डिटरमिनेंट को, तो फिर जाके एम के अंदर इक्वेशन आती है, उसमें भी प्लस वाला केस माइनस वाला केस लाइक दैट, तो इट्स अ लेंदी क्वेश्चन, ओके। ऐसे क्वेश्चन को स्किप ही कर दें उस मोमेंट पे, एंड के लिए बचा के रखें, मार्क फॉर रिव्यू कर सकते हो आप, लेंदी होते हैं ये सब, है ना, टाइम खा सकते हैं बेटा, कोई भी एक चीज मिस्टेक हो गई तो आप उलझ जाओगे, आपका 15 मतलब 5-10 मिनट वेस्ट हो सकता है। सो लेट्स डू द नेक्स्ट क्वेश्चन, लेट्स सी द नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट डज द नेक्स्ट क्वेश्चन सेज, ओके। ये एक सवाल है जो कि आपका परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन का सवाल है, और हम ऐसे क्वेश्चन क्लास नोट्स में बहुत प्रैक्टिस करते हैं ज्योमेट्री वाले। देखिए सवाल में बोला एक रेक्टेंगल है एबीसीडी, उसकी अलग अलग साइड्स पे आपको पॉइंट्स दे रखे हैं, इसमें बस ध्यान ये देना कि कौन सी साइड पे कौन से पॉइंट्स हैं, है ना, ए बी सी डी बी सी डी ए रेस्पेक्टिवली, जिस तरह से दे रखा हो ना उसी तरह से ऑर्डर में लिखना पॉइंट्स। और बोले लाइन सेगमेंट के इंटीरियर में, मतलब ए और बी अगर कोई लाइन सेगमेंट है तो इस सेगमेंट के इंटीरियर में ये पांच पॉइंट है, मतलब वो सेगमेंट जिन पॉइंट से बन रहा है वो पॉइंट्स काउंट नहीं करने, तो लैंग्वेज को भी हम ध्यान में देखें। अल्फा बोलता है कि मान लो नंबर ऑफ ट्राइंगल हैविंग दीज पॉइंट्स फ्रॉम डिफरेंट साइज एज वर्टाइसेस, एंड बीटा बी द नंबर ऑफ क्वाड्रिलेटरल्स हैविंग दीज पॉइंट्स फ्रॉम डिफरेंट साइज एज वर्टाइसेस, तो बीटा माइनस अल्फा पूछा। तो सवाल बेटा आसान है, मैं समझा देता हूँ। उन्होंने बोला है कि पहले तो ये रेक्टेंगल है, उस पर ऐसे पॉइंट्स दे रहे। अब बोला अल्फा जो है बेसिकली वो क्या है, वो ट्राइंगल्स बना रहे हैं हम, और ट्राइंगल के अंदर जो भी तीन वर्टाइसेस है वो डिफरेंट साइड से ली गई है, तो ऐसे कितने ट्राइंगल बन सकते हैं, तो बहुत आसान है। अगर ट्राइंगल बनाना है तो कोई भी साइड से आप, मतलब आउट ऑफ द फोर साइड्स, जैसे आपने एक पॉइंट इस साइड से ले लिया, एक पॉइंट इस साइड से, एक पॉइंट इस साइड से, तो आपको ऐसा एक ट्राइंगल मिल जाएगा। तो
तो हम कैसे बनाएंगे ऑल पॉसिबल ट्राइंगल, कि देखो हम हो सकता था यहाँ से पांच में से कोई भी एक पॉइंट ले लेते, छह में से कोई भी एक पॉइंट, मतलब 5C1, 6C1, 7C1, मतलब मैं ए बी बी सी सी डी को लेके भी ट्राइंगल बना सकता था, या फिर मैं बी सी सी डी और डी ए को लेके भी बना सकता था। तो हम सारे केसेस लिख देंगे, मतलब आप ए बी बी सी सी डी ले सकते हो, कि आप ये वाली साइड और ये वाली साइड ले सकते हो, या फिर आप बी सी सी डी, ऐसे करके चार केसेस हो जाएंगे और हर एक से जो ट्राइंगल बनेंगे वो काउंट कर लेंगे, एक एक पॉइंट उठाना है हर जगह से। तो पॉसिबल केसेस कितने आ जाएंगे, वो अल्फा की वैल्यू आ जाएगी 5C1, 6C1। आई होप आपको ये समझ में आता होगा कि 7C1, 9C1, 5C1 का क्या मतलब है, कि सात में से कोई भी एक पॉइंट, इधर नाइन में से कोई भी एक पॉइंट, जब आप तीन पॉइंट ले लोगे तो एक ट्राइंगल मिल जाए। ठीक है, नाउ अगेन बीटा बोला है क्वाड्रिलेटरल बनाना है, तो क्वाड्रिलेटरल बनाना है डिफरेंट साइड से लेना है, तो चार पॉइंट्स लेने पड़ेंगे क्या, एक ही कैसे क्या, कि आपको हर साइड से कोई एक पॉइंट उठाना है, हर साइड से क्या उठाना है, कोई एक पॉइंट, और वो आप कितने तरीके से कर सकते हो, 5C1 × 6C1 × 7C1 × 9C1। आंसर ये आ जाएगा बेटा, दोनों का माइनस करोगे 770। सवाल एक इजी कैटेगरी में आएगा, लेकिन उनको मीडियम लगेगा जिन्होंने ज्योमेट्री नहीं करी होगी प्रैक्टिस पीएनसी में। पीएनसी में जिनने ज्योमेट्री प्रैक्टिस नहीं करी होगी वो एक सवाल को टफ समझ सकते हैं, या फिर मीडियम की कैटेगरी में डाल सकते हैं, क्योंकि उस टाइम पे क्लिक नहीं होगा। So let's see the next question. The least value of mod z, where z is a complex number, will satisfy the inequality. exp का मतलब पता होना चाहिए, वो होता है e यानी Euler number, यानी exponential या exponent भी बोल सकते हो, Euler number होता है e की power में, ऐसा लिखा हुआ, greater than equal to log of root 2 mod of 5√7 + 9, इस तरह से आपको सवाल कॉम्प्लेक्स नंबर का आपको दिख रहा होगा ये, ठीक है, 5√7 + 9 आया था, उसका मॉड है, वो लॉग के अंदर है, तो पहले तो उसका मॉड निकालना है। एक तरह से इनइक्वालिटी का सवाल है और आपसे मॉड जेड की लीस्ट वैल्यू पूछी है, तो मॉड जेड तो एक रियल नंबर ही होगा, मॉड ऑफ जेड, तो देखा जाए तो यहाँ पे कॉम्प्लेक्स नंबर का नो डाउट मेंशन है, पर mod z तो रियल नंबर होता है और इधर भी हम mod ही निकाल रहे हैं, तो पूरा सवाल एक तरह से देखा जाए तो सिर्फ एक रियल नंबर्स पे ही चलने वाला है, और हमें एक इनइक्वालिटी का सवाल है, सिंपल mod z के बारे में बताना है कि उसकी लीस्ट क्या वैल्यू होगी, तो आप mod z का इंटरवल निकाल लो, उसमें से आप बता सकते हो कि लीस्ट वैल्यू क्या। तो इसमें बेटा आपको जो आना चाहिए वो इनइक्वालिटी सॉल्व करना आना चाहिए विद द हेल्प ऑफ लॉग प्रॉपर्टीज, ये चीज हमें थोड़ी सी इसमें आनी चाहिए। ओके, तो कैसे सॉल्व करेंगे देखते हैं। इस सवाल को जब आप सॉल्व करोगे, एक्सपोनेंट दे रखा है बेटा, एक्सपोनेंट इज गिवन, दिस इज एक्सपोनेंट, मॉड जेड प्लस 3, मॉड जेड माइनस 1। तो सबसे पहले तो हमने क्या किया कि ये जो पूरा वैल्यू है ना, इसको हमने ऊपर चढ़ा दिया 2 की पावर में, और फिर बेटा एक प्रॉपर्टी हमने यहाँ पे लगाई है, आपने एक प्रॉपर्टी पढ़ी कि e की पावर, ये वैल्यू x के बराबर ही होती है, तो जब आप इसको 2 की पावर में चढ़ा दोगे तो यहाँ पे सिर्फ यही बचेगा, 2 की पावर ऑफ दिस मच जो x है ना, इधर मॉड था तो हमने मॉड निकाल लिया, किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर का मॉड क्या होता है, अंडर रूट ऑफ स्क्वायर ऑफ रियल पार्ट प्लस स्क्वायर और स्क्वायर ऑफ इमेजिनरी पार्ट, वो सॉल्व करोगे है ना, इसको हमने अभी फॉर नाउ ऐसा ही रखा है, देख लीजिए मैंने इसको ब्रैकेट्स में ऐसा करके लिखा है, और हम इस मॉड को सॉल्व कर रहे हैं, तो √256 यानी 60, और log of 16 base 2 उसका twice, ये 2 की पावर 3 बन जाता, मतलब 8 आ जाएगा इधर आंसर। तो देखिए 2 की पावर में ये वैल्यू और 2 की पावर में ये वैल्यू, तो जब आप इसको इक्वालिटी इनइक्वालिटी देखोगे तो क्या बन जाएगी, सिंपल दिस इज इट, और इस इनइक्वालिटी को बहुत इजीली सॉल्व किया जा सकता है। अच्छा आप एक चीज देखो, यहाँ पे भी ये बाहर एक ऑलरेडी यहाँ पे मॉड था, वो मैंने पहले ही हटा दिया, क्योंकि मॉड ऑफ जेड प्लस 1 ऑलरेडी एक पॉजिटिव क्वांटिटी होगी, तो उसका मॉड मॉड जेड प्लस 1 ही होगा, इसलिए हमने इस वाले मॉड को हटा दिया। ठीक है, सिंपल अंडरस्टूड है कि ये वैल्यू पॉजिटिव है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, पॉजिटिव वैल्यू है तो सिंप्लीफाई कर सकते हैं। मॉड जेड के बारे में आपको पता चलेगा कि वो यहाँ से यहाँ तक मिलेगा, मॉड जेड नेगेटिव हो नहीं सकता, तो मॉड जेड की लीस्ट वैल्यू क्या बन रही है, 3 बन रही है, तो
right? So the least value of mod z is 3. ठीक है, आंसर क्या आ जाएगा बेटा हमारा? सवाल मीडियम, इट्स नॉट टफ, इट्स मीडियम. ठीक है बेटा, ये तो हमारे सवाल हो गए कौन से, जो कि आपके सिंगल करेक्ट वाले क्वेश्चंस. इसके बाद हमारे कौन से आते हैं? इंटीजर टाइप के क्वेश्चंस. ठीक है, सो लेट्स सी द इंटीजर टाइप क्वेश्चंस. टिल नाउ अगर हम देखें सिंगल चॉइस करेक्ट को, टिल नाउ तो कुछ क्वेश्चंस इसमें लेंथी आए हैं लगातार, है ना, मतलब कंसेप्चुअली इजी थे पर लेंथी थे सवाल. तो कहीं ना कहीं लेंथी क्वेश्चंस जब आ जाते हैं 3-4, तो कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा पेपर क्या है, डिफिकल्ट फील होना शुरू हो जाता है. इट हैपेंस. ओके, चलिए विल सी द न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन. ओके, सो दिस इज आवर फर्स्ट न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन. जस्ट हैव अ लुक एट इट, प्लीज रीड इट. All right, so the question says that 1 by 16 A and B, ye GP mein hai. 1 by A, 1 by B and 6, ye AP mein hai. A aur B positive number hai, toh aap se bas 72 times of A plus B ki value puchhe. But I hope ye cheez sabko pata hogi ki agar 3 numbers GP mein hote hain, toh hum bolte hain ki B square is equals to AC, ye condition satisfy hoti hai. Aur aise hi agar 3 numbers AP mein hote hain, तो twice of b is equals to a plus. देखिए दो conditions दे रखी है, दो unknown है, तो आपको simple conditions apply करनी है, a और b के बारे में पता चल जाएगा, right? सवाल देखते से एक चीज समझ में आती है कि ये easy ही turn out होने वाला. देखिए मैंने solve भी करा, क्योंकि आपको ऐसा बोला है कि 1 by 16 a और b ये gp में है, तो जो a square की value होगी वो b by 16 हो जाएगी, ये आपकी पहली इक्वेशन हो जाएगी. और 1 by a, 1 by b and 6 ये बेटा आपसे ap में बोला है, तो आप बोल सकते हो कि twice of this thing will be equals to 1 by a plus 6, तो ये आपकी क्या हो जाएगी, दूसरी इक्वेशन. दो इक्वेशंस बेसिकली आपके पास हैं. देखिए यहाँ पे भी मैंने सॉल्व कर रखा है, ये पहली इक्वेशन जो अभी यहाँ लिखी, और ये आपकी दूसरी इक्वेशन. दो इक्वेशन है, दो अननोन है, सिंपल आपको बेटा सॉल्व करना है, नथिंग ट्रिकी इन दिस क्वेश्चन. आप सॉल्व करें, ए निकाले, बी निकाले, जो भी वैल्यू आएगी ए की और बी की, उसका 72 टाइम्स लेके आंसर आपका आ जाएगा. सवाल इजी, आंसर 4. ओके, लेट्स सी द नेक्स्ट क्वेश्चन. देखो अब ये ट्रिग्नोमेट्री का एक सवाल है, खासकर सॉल्यूशन ऑफ रेडियाई ऑफ सर्कल, रेडियाई ऑफ दिस थिंग ट्रायंगल्स से रिलेटेड है ना, रेडियाई ऑफ सर्कल इन ट्रायंगल्स जो अपना चैप्टर है, सर्कम सेंटर इन सेंटर ट्रायंगल्स के साथ. तो ट्रायंगल एबीसी आपको दे रखा है, सवाल क्या है अपन देख लेते हैं. सो देयर इज अ ट्रायंगल एबीसी, ठीक है, बोला द लेंथ ऑफ द साइड एसी एंड ए बी, मतलब ए सी और ए बी की आपको साइड लाइन दे रखी है. इफ द एरिया ऑफ द ट्राइंगल है ना, एक इसका एरिया दे रखा है, वो कितना दे रखा है 30, और आर एंड आर आर रेस्पेक्टली द रेडियाई ऑफ सर्कम सर्कल एंड, ठीक है, तो वैल्यू ऑफ आपसे पूछा है 2r + r, ये कितनी वैल्यू है, ठीक है. तो बेटा किसी भी ट्राइंगल में, जैसे देखिए ये जो प्रॉपर्टीज ऑफ ट्राइंगल होते हैं, इसमें फॉर्मुलेज आपको पता होने चाहिए, है ना, जैसे आपको एरिया दे रखा है ना, सर्कम रेडियस और जो इन रेडियस होते हैं, इनमें भी फॉर्मूले हमने बहुत सारे अलग अलग पढ़े हुए हैं, है ना, और दो साइड्स दे रखी है, तो ये काइंड ऑफ सॉल्यूशन ऑफ ट्राइंगल ही है क्या? दो साइड्स हमें पता है और एरिया हमें पता है, तो क्या हम ये थर्ड साइड निकाल सकते हैं क्या? तो आप निकाल सकते हो,
बहुत इजीली चीजें आप फाइंड आउट कर सकते हैं। तो हमने क्या किया, देखो जैसे दो साइड हमें पता थे और हमें एरिया पता था, तो हमने एक चीज एक एरिया ऑफ ट्राइंगल का ऐसा हमने कंसेप्ट पढ़ा है कि दो अगर साइड्स हमें पता है और इंक्लूडेड एंगल पता है तो एरिया ऑफ ट्राइंगल का एक फॉर्मूला बनता है उसका, है ना। वो क्या फॉर्मूला बनता है वो देखिए यहाँ पे लिखा भी है मैंने, देखो ये 12 है, ये 5 है, ये इंक्लूडेड एंगल है, तो एरिया ऑफ ट्राइंगल 30 है, तो हाफ ऑफ प्रोडक्ट ऑफ एडजेसेंट साइड इनटू साइन ऑफ द इंक्लूडेड एंगल इज 30। जब सॉल्व करोगे तो साइन 30 की वैल्यू 1 यानी थीटा 90 डिग्री। मतलब एक चीज क्लियर हो गई कि जो ट्राइंगल है ना ये एक राइट एंगल ट्राइंगल है, और जब राइट एंगल ट्राइंगल में हम डील करते हैं तो जो थर्ड साइड है हाइपोटेनियस वही आपका बेसिकली 2r के बराबर होने वाली है, इसके बराबर होने वाली है 2r। तो 2r की वैल्यू तो आपको 13 मिल जाएगी राइट अवे। अब बात आती है कि सर स्मॉल r कैसे कैलकुलेट, स्मॉल r का फॉर्मूला होता है डेल बाय s, डेल आपको दे रखा है 30, s होता है सेमी पेरिमीटर, तो तीनों साइड लेंथ हमें पता ही है, सॉल्व करो 13 प्लस 2 कितना आ जाएगा, आंसर विल बी 15, क्वेश्चन इज इजी। आगे देखते हैं थर्ड सवाल, क्वेश्चन ऑफ वेक्टर, फिर से वेक्टर का एक सवाल आ गया है। इसके पहले भी हमने आई थिंक एक सवाल वेक्टर का किया था और लाइन और प्लेन्स का किया था एक सवाल, तो ये वेक्टर का एक और सवाल आ गया, अनदर क्वेश्चन ऑफ वेक्टर। पढ़िए बेटा सवाल क्या दे रखा है, बोला है कि सी एक वेक्टर है जो परपेंडिकुलर है ए और बी के। अगर कोई आपको पता होगा कि कोई भी वेक्टर अगर दो वेक्टर के परपेंडिकुलर होता है तो वो हमेशा बेसिकली ए क्रॉस बी के डायरेक्शन में होता है, मैग्नीट्यूड उसका कुछ भी हो सकता है, तो लैम्डा टाइम्स ऑफ ए क्रॉस बी लिख दिया हमने सी, है ना। तो हमें एक चीज से समझ में आ गई कि सी मुझे लैम्डा के टर्म्स में मिल जाएगा, और क्या एक कंडीशन दे रखी है कि सी का इसके साथ डॉट प्रोडक्ट 8 है तो लैम्डा इजिली निकल सकता है। तो पूरा है कि सी डॉट ए क्रॉस बी बताओ, आई होप कि सी डॉट ए क्रॉस बी सभी को बताओ कि वो बॉक्स सी ए बी होता है, क्या होता है बॉक्स सी ए बी, और बॉक्स हम डिटरमिनेंट की वैल्यू से निकाल सकते हैं। ये चीज आप इसमें अप्लाई कर दो, मैंने आपको कहा था कि सी जो होगा वो लैम्डा टाइम्स ऑफ ए क्रॉस बी, तो सी वेक्टर आपने निकाल लिया, उसका डॉट प्रोडक्ट दे रखा है बेटा आपको कितना 8, तो डॉट प्रोडक्ट 8 दे रखा है, अप्लाई करेंगे लैम्डा की वैल्यू 2 आ जाएगी, सी वेक्टर आइडेंटिफाई हो जाएगा, बॉक्स का कंसेप्ट लगा देंगे तो आपका सी डॉट ए क्रॉस बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी 28, सवाल आ जाएगा इजी कैटेगरी में, अच्छा सवाल था, इजी सवाल, ठीक है। वेक्टर का क्वेश्चन इसके पहले भी जो हमने किया था वो भी इजी ही था, सिमिलर टू दिस टाइप ही था, राइट, बिल्कुल इसके सिमिलर ही था। ओके, सो नाउ वी हैव दिस क्वेश्चन व्हिच इज क्वेश्चन नंबर। Consider the statistics of two sets of observation. ना, मतलब stats का सवाल है, देखो आता ही है एक सवाल stats का, इस बार integer type में दिया है, तो हालांकि options रहते हैं, तो आप चाहो तो छोड़ भी सकते हो उसको, है ना, क्योंकि already integer numerical में दिया है, तो आपको 10 में से 5 ही करने हैं। देखो basically सवाल combined data का है ना, combined variance की बात की गई है, एक डेटा सेट आपको दे रखा है जिसका साइज मीन वेरिएंस पता है, दूसरा डेटा सेट दे रखा है जिसका साइज नहीं पता लेकिन मीन और वेरिएंस पता है, हमें कंबाइंड वेरिएंस के बारे में दिया हुआ है कि कंबाइंड वेरिएंस इतना है तो एन बताना है कितना होगा। तो बेटा ये जो सवाल है ना कैसे करोगे आप इसको, देखिए जो डेटा सेट 1 है उसका वेरियंस आपको नोन है और वेरियंस का फॉर्मूला होता है समेशन ऑफ xi स्क्वायर अपॉन समेशन fi माइनस मीन का होल स्क्वायर। तो आप जब लगाओगे ना ये फॉर्मूला तो आपको xi स्क्वायर के बारे में पता चल जाएगा, मतलब हमने बोला कि जो फर्स्ट डेटा सेट उसके जो डेटा पॉइंट्स के स्क्वायर्स का एडिशन है वो 60 आ रहा है, ऐसे जो दूसरा डेटा सेट है उसके मान लो डेटा वेरिएट को हमने yi बोला, वेरिएंस दे रखा है उसका, उसके नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस हमें नहीं पता वो n ही है और मीन हमें पता है, ये वैल्यूज आप पुट करोगे तो आपको सेकंड यहां पे एक कंडीशन में। अब कंबाइंड डेटा क्या होगा, कंबाइंड डेटा ये होगा कि जितने भी डेटा वेरिएंट्स हैं सबके स्क्वायर, मतलब अगर मेरे को कंबाइंड डेटा का वेरिएंस निकालना है, कंबाइंड डेटा का वेरिएंस तो जितने भी डेटा पॉइंट्स हैं सबके स्क्वायर का एडिशन, मतलब समेशन ऑफ xi स्क्वायर,
जितने टोटल ऑब्जर्वेशन है उनका एडिशन, मतलब 10 उसमें थे और इसमें n है, और कंबाइंड मीन निकालना पड़ेगा. कंबाइंड मीन कैसे निकालते हैं? कंबाइंड मीन निकालना मतलब सब ऑब्जर्वेशंस का सम, समेशन xi, समेशन yi. समेशन xi आप कैसे निकालोगे? क्या आपको मीन के बारे में पता है? तो आपने एक चीज पढ़ी होगी कि जो सम ऑफ ऑब्जर्वेशन होता है समेशन xi, वो बेसिकली मीन इंटू नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन होता है. तो हमें यहाँ से मिल जाएगा 2 × 10 यानी कितना मिल जाएगा 20. 2 × 10 यानी कितना मिल जाएगा 20, और इधर 3 × n. तो सारी वैल्यू आपको मिल जाएगी. आप जब इसको सॉल्व करोगे, ये दे रखा था 17 वर्ष, n के अंदर क्वाड्रेटिक बनेगा, n की वैल्यू आ जाएगी. सवाल है इजी बट लेंथी सवाल, क्योंकि बेटा आपको इसमें कैलकुलेशन जो है, ये इक्वेशन जो बनेगी ना, इट विल टेक टाइम टू सॉल्व. यहीं पे आपको टाइम लगने वाला है सॉल्व. मैंने ऑलरेडी सॉल्व कर रखा है, बट व्हेन यू विल सॉल्व इट, इट विल टेक सम टाइम. ओके, कंबाइंड वेरिएंस का क्वेश्चन था. लेट्स सी द नेक्स्ट क्वेश्चन. ओके, सो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज लुक्स लाइक्स टू बी ऑफ मैट्रिक्स. फाइनली जाके तब से अब जाके मैट्रिक्स का एक सवाल आया है, इसके पहले अभी तक कोई सवाल नहीं था. क्या दे रखा है सवाल, देखते हैं बेटा. आपको सवाल में दिया है एक मैट्रिक्स दे रखा है 2×1 का, दूसरा मैट्रिक्स भी दे रखा है, और एक मैट्रिक्स इक्वेशन ये सेटिस्फाई कर रहे हैं. एक्स मैट्रिक्स के बारे में दिया हुआ है, उसमें देखो एक अननोन है. वैसे तो A1, A2, B1, B2 सभी अननोन है. एक रिलेशन आपको यहाँ पे गिवन है और एक दूसरा रिलेशन ये गिवन है. तो बोला है K की वैल्यू बताइए. ठीक है, आप कर सकते हो इस सवाल को. जैसा जैसा बोला है वैसा वैसा करते जाओ. a इक्वल टू एक्स बी बोला है, तो a इक्वल टू एक्स बी को सॉल्व कर लेंगे. तो ये a था बेटा, ये x था और ये b था. जब इसको सॉल्व करोगे ना, तो आपको दो इक्वेशन मिल रही है. एक तो देखो ये इक्वेशन मिली और एक ये इक्वेशन. दोनों इक्वेशन को बहुत ध्यान से देखो, इनमें √3a1 और √3a2 आ रहा है. और आपको ना एक रिलेशन दिया है a1 square plus b1 square, बताया है कि वो किसी के बराबर है. तो कहीं ना कहीं हमें स्क्वायर वाली टर्म जनरेट करनी पड़ेगी, इसलिए हमने क्या किया, दोनों इक्वेशंस का स्क्वायरिंग कर. तो जैसे ही स्क्वायरिंग कर दोगे तो 3a1 स्क्वायर और 3a2 स्क्वायर, और हमारे पास जो कंडीशन थी उसमें a1 स्क्वायर प्लस a2 स्क्वायर, तो हमने क्या किया, दोनों इक्वेशन को ऐड कर दिया. जब आप ऐड करोगे और जब आप a1 स्क्वायर प्लस a2 स्क्वायर की वैल्यू यहां पे डालोगे, पूरा क्वेश्चन b1, b2 और k में आ जाएगा. बेटा इसको सॉल्व करेंगे हम, व्हेन वी सॉल्व इट, तो फाइनल स्टेज आपकी ऐसी बनेगी जिसमें आपको क्या करना पड़ेगा कि b1, b2 की टर्म्स अलग कर लो आप दोनों साइड, और इसकी इक्वलिटी मेंटेन करने के लिए हम करेंगे कंपैरिजन ऑफ कोफिशिएंट्स कि 2k की वैल्यू 2 होनी चाहिए और k2 + 1 की वैल्यू 2 होनी चाहिए. तो आपको फाइनली कंपेयर करके k की जो कॉमन वैल्यू आएगी सवाल में से क्लिक करना पड़ेगा कि किस डायरेक्शन में जाना है. a1 square, a2 square जनरेट करने पड़ेगा, ठीक है ना. तो इसलिए थोड़ा सा लेंदी भी होता जाएगा आखिरी में. Okay, let's see the next question. Please read the question. All right. So, सवाल again आप देख सकते हो, line का एक question है, plane का एक question है, line and plane का. सवाल बेटा बहुत ही कॉमन सा है, मतलब मुझे यहाँ पे पहले ही इजी मार्क कर देना चाहिए. कंसेप्चुअली ये इजी सवाल है, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन बहुत यूजुअली पूछा जाता है कि किसी पॉइंट का प्लेन से डिस्टेंस निकालना है मेजर्ड पैरेलल टू सर्टेन लाइन. मतलब ये स्लांटेड डिस्टेंस के कंसेप्ट होते हैं, ऑब्लिक डिस्टेंसेस के कंसेप्ट होते हैं, ठीक है. तो बेसिकली सिचुएशन ऐसी है, देखिए एक प्लेन आपको दे रखा है, देयर इज अ प्लेन गिवन टू यू. मान लो ये पाए नाम का प्लेन है, और आपका ये जो P पॉइंट है ना, ये अपना क्या है 1, -2, -3. बोला इस P पॉइंट का आपको प्लेन से डिस्टेंस बताना है. मतलब लेट अस से हमें क्या फाइंड करना है, मॉड बी क्यू हमें फाइंड करना है. तो बोला है कि जो ये डिस्टेंस आप निकालोगे ये किसके पैरेलल होना चाहिए.
it should be parallel to what line? To this line L1. अपने इस line को क्या नाम दिया बेटा? L1. तो बोला इस L1 line के parallel होना चाहिए. इस L1 line के जो direction ratios हैं वो आपको 3 और minus m और 1. अच्छा minus m क्यों आएगा देखो? क्योंकि ये जो line है ना, इसको आपको symmetric form में लाना पड़ेगा. ना ये चीज मत भूलना बेटा. तो इसलिए डायरेक्शन रेशियोज क्या जाएंगे, तो ये डायरेक्शन आपको समझ में आएगा कि ये लाइन की डायरेक्शन है और ये पी पॉइंट का आपको ये डिस्टेंस निकालना है, डी डिस्टेंस हमें निकालना है. तो ये सिचुएशन बहुत आसान है सवाल का. आपको एक बार आप विजुलाइज कर लेते हो जब सवाल की हाँ ऐसे पी पॉइंट का क्यू से डिस्टेंस निकालना है इसके डायरेक्शन में, तो धीरे धीरे आपको चीजें समझ में आ जाएगी कि आपको इसको कैसे सॉल्व करना है. हम क्या करेंगे, हमें पी पॉइंट पता है और हमें डायरेक्शन पता है, तो क्या आप इस पी क्यू की इक्वेशन निकाल सकते हो क्या? फाइंड इक्वेशन ऑफ पी क्यू. तो मैं पी क्यू की इक्वेशन निकाल लूंगा. जब आप पी क्यू की इक्वेशन निकालोगे है ना, इक्वेशन ऑफ पी क्यू, देखो प्लेन हमें पता था, पी क्यू की इक्वेशन मैंने कैसे निकाली, पी पॉइंट पता था और डायरेक्शन पता था 3 माइनस 1 और m1 और कोई लैम्डा इसका पैरामीटर. तो क्या मैं ये इस लाइन पे PQ लाइन पे एक पैरामेट्रिक पॉइंट ले सकता हूं क्या? Q, ये Q को हम पैरामेट्रिक पॉइंट ले लेंगे. पैरामेट्रिक पॉइंट कैसे लेते हैं, 3 लैम्डा प्लस 1 लाइक दिस, तो पैरामेट्रिक पॉइंट्स आ जाएंगे. अब ये जो पैरामेट्रिक पॉइंट्स है, क्या ये जो Q पॉइंट है बेटा ये प्लेन पे लाई करता है क्या? ये जो Q पॉइंट है प्लेन पे लाई करता है. आप इस Q पॉइंट को प्लेन पे लाए करा दो. जैसे ही आप प्लेन पे लाए कराओगे तो आपको ना एक रिलेशन मिलेगा लैम्डा में और m. देखिए हमारा पर्पस क्या है, हमें m की वैल्यू निकालनी है, तो हम लैम्डा को एलिमिनेट करेंगे. तो आप लैम्डा की जो वैल्यू है ना वो Q के अंदर वापस से पुट कर दो, तो आपको ये Q पॉइंट मिल जाएगा. Q पॉइंट मिल गया. आगे कंडीशन उन्होंने दे रखी है कि उस ये जो डिस्टेंस है ना एक्चुअली ये रूट 7/2 दे रखा है ना. हमें एक्चुअली ये डी डिस्टेंस दे रखा है. आई थिंक डी निकालना नहीं था, डी डिस्टेंस दे रखा था हमें, एम निकालना. तो डी डिस्टेंस दे रखा है रूट 7/2. तो आपको क्यू पॉइंट मिल चुका है, पी पॉइंट आपको ऑलरेडी पता है जो कि आपका है 1, -2, -3. अगर आप मॉड पी क्यू की वैल्यू लिखेंगे तो आपको सिंपल बस क्या करना है, पी और क्यू के कोऑर्डिनेट्स के साथ डिस्टेंस का कंसेप्ट, फॉर्मूला का कंसेप्ट लगा के 7/2 से इक्वेट कर देना है. सॉल्व करोगे m स्क्वायर की वैल्यू 4 आएगी, उसके मैग्नीट्यूड की वैल्यू कितनी आ जाएगी? सवाल इजी आ जाएगा. अब आंसर इसका क्या जाएगा, दिस विल बी हाउ दिस इज हाउ यू विल सॉल्व दिस क्वेश्चन. ओके लेट्स सी द नेक्स्ट क्वेश्चन. ओके सो दिस इज नाउ द 7th क्वेश्चन. तो एक सीरीज बना के आपको दे रखी है n टर्म्स की, log x बेस में देखो a की पावर हाफ, a की पावर 1/3, a की पावर 1/6 है ना. इस तरह से आपको बेटा एक सीरीज का फंक्शन दे रखा है n टर्म्स, मतलब n इज द वेरिएबल ये है ना, x तो खैर कुछ भी हो सकता है. और आपको कुछ कंडीशंस दे रखी है कि s ऑफ 24 ऑफ x इज दिस ना एंड s ऑफ 12 ऑफ 2x इज दिस मच. तो बताओ a की वैल्यू क्या होगी, मतलब आंसर a का ढूंढना है आपको. ठीक है, अच्छा सवाल है, देखते हैं कैसे सॉल्व करेंगे. देखो जो आपको ये sn of x दे रखा है ना, मतलब जो sn सीरीज दे रखी है, इसको मैंने थोड़ा सा सिंपलीफाई करके लिख दिया. आपने एक प्रॉपर्टी पढ़ी होगी, एक ऐसी प्रॉपर्टी पढ़ी होगी कि a की पावर n, मतलब log of x a की पावर n इज 1/n log x base है. ये ऐसी प्रॉपर्टी पड़ी होगी. तो 1/n मतलब अगर आपसे कोई पूछता है कि log of x a की पावर 1/2, तो वो हो जाएगा 1/1/2 log x base है. तो इसको सॉल्व करोगे तो कितना हो जाएगा बेटा, twice of log x base a. तो इस सीरीज को हम क्या कर देंगे, थोड़ा सिंपलीफाई. तो ये जो a की पावर हाफ, a की पावर 1/3, a की पावर 1/6, ये सब क्या हो जाएगा, 2 टाइम्स ऑफ log of x a base a, 3 times of log of x base a, 6 times of log of x base a. इसको solve करेंगे तो log x base a तो common निकल जाएगा और ये एक first difference वाली AP बन रही है. अगर आप देखोगे तो इनके जो first differences हैं वो AP में, जैसे 2 और 3 का difference 1, 3 और 6 का difference 3,
इसका डिफरेंस 5. तो जो फर्स्ट डिफरेंसेस हैं वो एपी में 1, 3, 5, 7. फर्स्ट डिफरेंसेस जब एपी में होते हैं तो उसका सम अगर आपको निकालना है तो उसके हमने टेक्निक सीखी है कि आप क्या करो, सीरीज लिखो, फिर एक शिफ्ट करके सीरीज लिखो, उसकी nth टर्म निकालो. nth टर्म जब आ जाएगी तो वहां से आप उस पे समेशन अप्लाई करके इस सीरीज का सम निकाल सकते हो. तो देखो, हमने समेशन अप्लाई किया, सीरीज को सॉल्व किया, सीरीज का हमें फाइनली सम मिला. ये जो सम है ये बस किससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, log x बेस a से, तो आपको sn मिल जाएगा. और अगर आप x की जगह 2x रख दोगे तो ये n वाला पार्ट तो सेम रहेगा, सिर्फ log of 2x हो जाएगा. तो ये तो आपको क्या मिला, sn of x and sn of 2x. अब जो दो conditions दे रखी बेटा वो आपको पुट करनी है. क्या कंडीशन दे रखी है कि sn of x में 24 डालना है और इसमें 12 डालना है. तो n की जगह बस आपको क्या पुट कर देना है, ये जो sn of x है यहाँ पे n की जगह क्या पुट कर दोगे 24, और इधर n की जगह क्या पुट कर दोगे 12. तो दो इक्वेशन आ जाएगी आपके पास. देखो वो भी हमने सॉल्व किया, s24x1093 है ना, पुट कर दिया. जब आप पुट करोगे, सॉल्व करोगे, तो एक कंडीशन आपको ये मिलेगी, दिस विल बी योर फर्स्ट कंडीशन सॉल्व करने के बाद. देखो हमने कैसे पुट किया. और जब आप n को 12 पुट करोगे 2x वाले केस, तो आपको ये कंडीशन मिलेगी, सॉल्व करना पड़ेगा. ठीक है, तो इन दोनों कंडीशन का, मतलब ये वाली कंडीशन और ये वाली कंडीशन का, मतलब ये वाला और ये वाला, इसको सॉल्व करोगे तो एक x को एलिमिनेट कर देना, तो a की वैल्यू क्या आ जाएगी 60. आंसर विल बी व्हाट. सवाल बेटा ये लेंथी माना जाएगा. क्यों लेंथी है, इसलिए लेंथी है क्योंकि आप देखो, पहले तो आपको इसमें क्या करना है, ये kn सीरीज का समेशन सॉल्व करना है. फिर उसके बाद जो कंडीशंस दे रखी है वो पुट करनी है, उसके भी कैलकुलेशंस थोड़े से ट्रिकी है. कैलकुलेशन वाइज 4, 3, 7, 2 वहां तक जा रहा है, राइट. फिर दोनों को सॉल्व करना है, एक्स पे एलिमिनेट करना है और ए पे आना है. तो लेंथी सवाल में आएगा क्वेश्चन. ओके, नेक्स्ट सवाल देखते हैं. ओके, फाइनली इंटीग्रल कैलकुलस वी आर गेटिंग वन क्वेश्चन. इसके पहले डेफिनेट इंटीग्रल का एक सवाल था और अब ये इंटीग्रल कैलकुलस का. बेटा सवाल देख के हो सकता है आप डर जाओ, लेकिन बिलीव मी, ये भी जो सवाल है, ऐसे सवाल हमने क्लास नोट्स में किए हैं. tan inverse x square plus 1 by x, you know, this type of questions easily आप कर सकते हो, बस आपको थोड़ा सा step wise जाना पड़ेगा. सवाल में बहुत basic है, मतलब है ना, integral का कुछ इधर value दे रखा है, alpha beta gamma delta बना दिए है, वो ढूंढना पड़ेगा आपको alpha beta gamma और उसके 10 times of alpha plus beta gamma plus delta की value. तो main idea है आपको इस integral को solve करना, इस integral को हम कैसे solve करें. तो इस इंटीग्रल को सॉल्व करने के लिए जो सबसे पहली स्टेप है वो ये है कि आप स्प्लिट कर दो इस इंटीग्रल, तो x स्क्वायर माइनस 1 पार्ट अलग ले लिया और tan इनवर्स वाला पार्ट अलग ले लिया. तो हमने एक को तो बोल दिया बेटा i1 और एक को बोल दिया हमने i2. तो ये i1 है ना, ये i1 हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी, डायरेक्ट केस होता है ये कि tan इनवर्स ऑफ x स्क्वायर प्लस 1 बाय x को t पुट करोगे, इसको डिफरेंशिएट करोगे ना, तो ये पूरा वाला आपको पोर्शन क्या मिल जाएगा, डिफरेंशियल कोफिशिएंट मिल जाएगा, मतलब dt by t वाला केस हो जाएगा. तो log of mod t log of this, i1 पार्ट इजीली कैलकुलेट हो चुका है. i2 पार्ट कैलकुलेट करोगे, ये पोर्शन कैंसिल आउट हो जाएगा, ये बचेगा 1 by quadratic. और बेटा ये जो चीज है ना, ये एक स्टैंडर्ड फॉर्म होता है. हम ऐसा पढ़ चुके हैं कि x की पावर 4 प्लस k टाइम्स ऑफ x स्क्वायर प्लस 1, इस टाइप के इंटीग्रल को कैसे सॉल्व करना है इसके बारे में हमने पढ़ा है. तो ये बिल्कुल आपका पढ़ा हुआ फॉर्म ही है. कैसे करते हैं सॉल्व, आप 2 से मल्टीप्लाई, 2 से डिवाइड करते थे. ये जो ऊपर वाली वैल्यू है ये कुछ नहीं है, ये 2 ही है. 2 से मल्टीप्लाई, 2 से डिवाइड, मल्टीप्लाई डिवाइड करोगे वापिस से दो इस इंटीग्रल में स्प्लिट कर लेना. ये वाला फॉर्म भी पड़ा हुआ है, ये वाला फॉर्म भी पड़ा हुआ है, x स्क्वायर प्लस 1 अपॉन दिस. नीचे से हम इसमें i3 इंटीग्रल को मैं अलग सॉल्व करके बताता हूँ, है ना. जब आप i3 इंटीग्रल देखोगे तो उसका कंडीशन जो हमने पढ़ी थी, मतलब ये x स्क्वायर कॉमन लेके ऊपर आ जाता है ये वाला फॉर्मेट, तो x माइनस 1 बाय x को t पुट कर देते हैं, सॉल्व करोगे
i3 की वैल्यू कुछ आएगी, i4 के अंदर भी हम वही करते हैं, डिनोमिनेटर से x स्क्वायर कॉमन लेते हैं, इसमें हम x प्लस 1 बाय x को k पुट करते हैं, सॉल्व करोगे बेटा आंसर आएगा i4 का ये, ठीक है। फाइनली i जो हमारा इंटीग्रल था वो i1 प्लस i2 था, i2 क्या था, i3 माइनस i4। सब वैल्यू जब आप पुट कर दोगे तो कंपेयर करने पे अल्फा बीटा गामा और डेल्टा निकल आ जाएंगे बहुत इजी, कैलकुलेट करोगे आंसर आ जाएगा आपका 6। सवाल है इजी बट मैं कहूंगा कि लेंदी ही है बेटा, मतलब इट्स एक्चुअली लेंदी क्वेश्चन। तो सवाल लेंदी कंसेप्चुअली, तो देखो कुछ भी चीज में ऐसा नहीं, क्योंकि हम ये सब कंसेप्ट्स तो पढ़ते ही, क्लास नोट्स में पढ़ते हैं, ये सब फॉर्म्स स्टैंडर्ड फॉर्म्स है, तो आपको पहली स्टेप क्लिक होनी चाहिए स्प्लिट करके करना। लेंदी सवाल, इट इज अ लेंदी सवाल, मतलब देखो अभी क्या हो रहा है, अगर मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं तो इंटीजर टाइप में जो सवाल आ रहे हैं ना वो लेंदी आए इस बार, मतलब अभी हमने इसके पहले भी कुछ क्वेश्चन करे, देखो वो भी लेंदी था, अपन विल डू दिस इन द लास्ट डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, सो व्हाट इज द नेक्स्ट क्वेश्चन, ओके देखो अगेन बाइनोमियल थ्योरम, ठीक है, हो सकता है सवाल देख के कुछ बच्चे डर जाएं, आपको एक बाइनोमियल थ्योरम के फॉर्म में एक एक्सपेंशन दिख रहा होगा, ए वैल्यू दे रखी है 63 टाइम्स ऑफ ए इज 1 माइनस 1 अपॉन 2 की पावर 30 ऐसा दे रहा है, पूछा है कि एन बताइए कितना होगा, एन के बारे में बता दें। तो देखिए पहले तो आपको ये ए की वैल्यू को सिंप्लीफाई करना पड़ेगा कि ये ए क्या चीज है, मतलब एक समेशन है पर ये कैसा है, तो देखते हैं बेटा कैसे ये समेशन सिंप्लीफाई होगा, देखिए घबराइए मत इस समेशन से। तो हाफ की पावर के, 3/4 की पावर के, 31/32 की पावर के, इस तरह से दे रखा है, राइट। तो हम क्या करेंगे भाई, समेशन है तो डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे समेशन को ओवर एडिशन, तो आप इंडिविजुअल हर एक का क्या कर दोगे, समेशन निकाल दोगे इस तरह से। अब आपको ना बेटा क्या करना पड़ेगा ना, इसको बहुत ध्यान से समझना पड़ेगा, जैसे कोई भी एक इस टर्म को समझ लो, बोले ये जो है ना चीज, ये जो चीज है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ, इस जगह समझाता हूँ आपको, जैसे कोई भी हम एक समेशन को अगर समझे, समेशन ऑफ k इक्वल टू 0 माइनस 1 की पावर k एन सी के, है ना, और हमने क्या बोल दिया 3/4 की पावर k। थोड़ा सा आप जब देखिए k की वैल्यू जब इसमें 0 पुट करोगे तो आपको पहले मिलेगा एन सी 0 फिर और 3/4 की पावर 0 मिलेगा, ठीक है। फिर जब आप k की वैल्यू 1 पुट करोगे तो आपको मिलेगा माइनस ऑफ एन सी 1 3/4 की पावर 1, फिर k की वैल्यू 2 पुट करोगे तो आपको मिलेगा बेटा प्लस ऑफ एन सी 2 और 3/4 की पावर 2। तो एक्चुअल में क्या हो रहा है, ये एक नॉर्मल बाइनोमियल एक्सपेंशन बन रहा है 1 माइनस 3/4 की पावर n का, 1 माइनस 3/4 की पावर n का, क्या यही एक्सपेंशन होता है, जो कि बेसिकली कितना बन जाएगा 1/4 की पावर n, मतलब जैसे हमने इस वाली टर्म को इससे मल्टीप्लाई किया तो 1 माइनस 3/4 का एक्सपेंशन बना। ऐसे ही क्या होगा, सारे ये जो समेशंस हैं, सारे समेशन 1 माइनस हाफ की पावर n, 1 माइनस 7/8 की पावर n, ये सारे एक्सपेंशन इसी तरह से बन जाएंगे और Finally, you will get what? This as the series A. और इस सीरीज को थोड़ा सा ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो ये एक जीपी नजर आएगा। इस जीपी की 5 टर्म्स है, 2n, 2n की पावर 2, 2n की पावर 3, 2n की पावर 5, तो कॉमन रेशियो भी इसमें आप ऑब्जर्व कर पा रहे होंगे कि देखो इसमें 1/2n, 1/2n का स्क्वायर, 1/2n का क्यूब, तो कॉमन रेशियो कितना है, 1/2 की पावर n, दिस इज द कॉमन रेशियो। फर्स्ट टर्म कितनी है, 1/2 की पावर n, फॉर्मूला लगा दिया आपने, सम ऑफ जीपी का फॉर्मूला पता होगा, a इंटू आर की पावर n माइनस 1, या चूंकि यहाँ पे r की वैल्यू 1 से छोटी है तो r की पावर n 1 माइनस r, ये फॉर्मूला पड़ा, फॉर्मूला अप्लाई कर दो, a की वैल्यू मिल जाएगी जो क्वेश्चन में दे रखा है बेटा, 63 टाइम्स ऑफ a इक्वल टू 1 माइनस 1/2 की पावर 30, उधर पुट करो, चीजों को थोड़ा सा मैनिपुलेट करो और देखिए अब ये इक्वेशन आपको मिलेगी। जब आप इस इक्वेशन को थोड़ा सा ऑब्जर्व करोगे ना, अभी हम इसको सॉल्व नहीं कर रहे हैं, फिर
चाहो तो आप इसको फर्दर सॉल्व कर सकते हैं, 2 की पावर n को k मान के, बहुत लेंथी जाएगा, है ना। यहाँ पे थोड़ा सा आपको क्या लगाना पड़ेगा, ऑब्जर्वेशन, उससे n की वैल्यू 6 इसको सेटिस्फाई करती है। समझ में आया? तो आंसर क्या बन जाएगा बेटा हमारा, सवाल लेंथी में आ जाएगा, कैटेगरी, कैटेगरी इसकी क्या आ जाएगी बेटा, डेफिनेटली लेंथी, और टफ क्वेश्चन माना जाएगा ये। वैसे मतलब कंसेप्ट वाइज देखो ये टफ नहीं है, मैं कहूंगा, क्योंकि ये एग्जाम हम क्लास में भी बेसिक एक्सपेंशन है इस तरह से लिखते हैं, जनरल फॉर्म बताते हैं ना, जब समेशन फॉर्म बताते हैं बाइनोमियल का, तब हम बात करते हैं इसके बारे में। ओके, सो गुड क्वेश्चन, इट वाज अ लेंथी क्वेश्चन। चलिए लास्ट सवाल पे आ जाते हैं, जस्ट रीड द क्वेश्चन एंड सी व्हाट दिस क्वेश्चन इज। ओके, all right guys, so now we have this question and this time again I mean agar aap sawal dekh pa rahe honge to aapko samajh mein aa raha hoga ki ye composite function hai, non uniform functions ka hai na, unka composition le rahe basically, piece wise functions ka composition। usually aise questions advance mein aate hain but ye second time hai ki mains ka, dekhiye first iske pichle paper mein bhi humne ek sawal kiya tha jisme maine kaha tha ki यूजुअली पूछा नहीं जाता है, बट अभी पूछ लिया और आप देखिए इस पेपर में फिर से पूछ लिया, और इस बार थोड़ा सा उसको और टफ बना दिया है, क्योंकि पिछली बार एटलीस्ट फंक्शन पूरा नोन था हमें, अब की बार फंक्शन के अंदर ही अननोन है ना, बट ठीक है हम करेंगे इसको सॉल्व, विल ट्राई टू अंडरस्टैंड। दिख टफ रहा है, टफ की जगह हम कहेंगे कि यस लेंथी है, थोड़ा सा टफ भी लग सकता है कुछ बच्चों को, क्योंकि कंपोजिशन लेना आपको आना चाहिए प्रॉपर, है ना। देखो बेटा एफ एक्स फंक्शन है, जी एक्स फंक्शन, ठीक है, दो फंक्शन है आपके पास, एफ एक्स जी एक्स, ए और बी आपको नॉन नेगेटिव बोले, ये खासकर ध्यान देंगे हम, ये अच्छी बात है, इसको नोट करना है हमें, ए और बी नॉन नेगेटिव, ठीक है। बोला है जी ऑफ एफ कंटिन्यूस है, तो पहले तो आप जी ऑफ एफ निकालो। अब बेटा जी ऑफ एफ कैसे निकालोगे, तो जी ऑफ एफ कैसे निकाला जाएगा, देखिये मैंने निकाल के रख रखा है यहाँ पे जी ऑफ एफ, जी ऑफ एफ कैसे निकालेंगे कि भाई जी एक्स फंक्शन में जहां जहां एक्स है वहां पे हम पहले fx लिख देंगे, तो बाय द डेफिनेशन चलेंगे, बाय द बुक, कि सर fx plus 1, fx less than 0, fx minus 1 whole square plus b। अब अगली स्टेप क्या होती है, देखिए fx की जगह आपको fx रखना होता है, पर fx के पास दो डेफिनेशन, तो हम क्या करेंगे, दोनों डेफिनेशन fx की पुट करेंगे और देखेंगे कि कौन सी डेफिनेशन वैलिड हो रही है। तो मैंने ये जो fx plus 1 था ना, यहाँ पे fx की ये डेफिनेशन भी रख दी और ये डेफिनेशन, लेकिन जब भी हम डेफिनेशन रखेंगे तो उसके बाद जो भी कंडीशन है वो जरूर हम पुट करेंगे कि fx less than 0 होना चाहिए, बिल्कुल सही बात है, और जब आप fx की ये डेफिनेशन रख रहे हो तो x भी कैसा होना चाहिए, less than 0, तो ये भी कंडीशन ट्रू होनी चाहिए और ये भी कंडीशन ट्रू होनी चाहिए। ऐसे आप क्या करो, ईजी पड़ेगा आपको कंपोजिशन निकालना। यहाँ पे भी बेटा हमने क्या किया, जब एफ एक्स की ये वाली डेफिनेशन रखी तो एफ एक्स लेस देन जीरो होना चाहिए जो बोला गया था, और जब हम मॉड ऑफ एक्स माइनस वन लेते हैं एफ एक्स को तो एक्स का वैल्यू ग्रेटर देन जीरो भी होना चाहिए, इक्वल टू जीरो, तो ये भी कंडीशन। ऐसे करके आप जब चार केसेस बना लोगे, है ना, चार केसेस बनेंगे क्योंकि जी ऑफ एफ एक्स के दो केस बन रहे हैं और दोनों ही केसेस में एफ एक्स को दो बार रखा जाएगा, तो चार केसेस बनेंगे, उसमें से ये जो सेकेंड वाला केस है ये एलिमिनेट हो जाएगा क्योंकि मॉड ऑफ एक्स माइनस वन लेस देन जीरो नहीं हो सकता, है ना, वो पॉसिबल नहीं है। तो हमने क्या किया बेटा, थर्ड केस तो एलिमिनेट कर दिया, फर्स्ट केस में ये जो इंटरवल्स है ना, ये जो इनइक्वालिटीज है, इनका कॉमन इंटरवल ढूंढना पड़ेगा। बोलता है कि x प्लस a की वैल्यू को लेस देन जीरो होना चाहिए और x को भी लेस देन जीरो होना चाहिए, क्या इसका मतलब x की वैल्यू माइनस a से छोटी होनी चाहिए, x शुड बी लेस देन माइनस a, और a कैसा था, नॉन नेगेटिव, a कैसा था, नॉन नेगेटिव, तो मुझे बताओ x की वैल्यू माइनस a से छोटी एंड x की वैल्यू जीरो से छोटी, इसमें कॉमन पार्ट कौन सा होगा, ऑब्वियसली बात है x की वैल्यू माइनस a से छोटी, थोड़ा सा भी मैनेज करो, a को अगर 3 भी ले लोगे तो x less than minus 3 and x less than 0, इंटरसेक्शन तो x less than minus 3 बनेगा, तो इसे हम समझ सकते हैं।
तो बेटा आपको क्या करना पड़ेगा, इन इनइक्वालिटीज का कॉमन इंटरसेक्शन निकालना पड़ेगा. जब आप सॉल्व करोगे इनको तो ये आपका फाइनल जी ऑफ एफ एक्स बनेगा. अब बात करी गई है कि जी ऑफ एफ एक्स कंटिन्यूस है, तो आप देख सकते हो कि जंक्शन पॉइंट कौन कौन से, माइनस है, ब्रेक पॉइंट कौन से है, माइनस है, और एक कौन सा पॉइंट है, जीरो. तो क्या आपको माइनस है और जीरो पे, माइनस है और जीरो पे, इन पे आपको चेक करना पड़ेगा कि फंक्शन कंटिन्यूस है या नहीं. तो बस पॉलिनोमियल फंक्शंस है ये, जी ऑफ एफ ऑफ माइनस ए नेगेटिव, जी ऑफ एफ ऑफ माइनस ए पॉजिटिव, चेक कर लो. अब जैसे ही पुट करोगे वैल्यू इधर माइनस ए की, और एक बार इधर माइनस ए पुट करोगे तो बी के वैल्यू जीरो आ जाएगा. इधर जीरो नेगेटिव, जीरो पॉजिटिव, क्योंकि जीरो भी जंक्शन पॉइंट है. फाइनल आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे, ए प्लस बी का वैल्यू. सवाल टफ, लेंदी, बिल्कुल ये सवाल टफ भी है, लेंदी भी है, क्योंकि यूजुअली कंपोजिशन लेना नॉन यूनिफॉर्म फंक्शन, अनयूनिफॉर्म फंक्शन, पीस वाइज फंक्शन थोड़ा सा टफ जाता है. सो ये बेटा हमारे सारे क्वेश्चंस थे. एक बार अगर मैं ओवरऑल बात करूं, मतलब हमने इतने सवाल किए, तो एक चीज समझ में आ रही है कि इंटीजर टाइप में लेंदी क्वेश्चन ज्यादा थे इस बार. मतलब दो तीन इंटीजर को छोड़ के काफी सारे क्वेश्चन लेंदी थे. इनफैक्ट जो हमने बाकी जो न्यूमेरिक सिंगल चॉइस करेक्ट भी हमने करे, उसमें भी 5 से 6 क्वेश्चन लेंदी आए थे, अगर आपने ऑब्जर्व किया. एक बार क्विक रिकैप देख लेते हैं, देखिए कौन कौन से सवाल और कैसे कैसे थे वो. ये लेंदी सवाल था, ठीक है, हम स्टार्टिंग से चाहे तो समझ सकते हैं. कुछ कुछ सवाल लेंदी थे, कुछ कुछ सवाल नहीं थे, वी कैन अंडरस्टैंड. तो इजी क्वेश्चन था पीएनसी का, है ना, ये वेक्टर का सवाल था, इजी सवाल था बेटा, हमने सॉल्व किया. डिफरेंशियल इक्वेशन इजी क्वेश्चन आया था, देखो क्वाड्रेटिक का इजी क्वेश्चन था. ये एक मीडियम सवाल था जो इंटीग्रेशन से यूजुअली आता भी है, ठीक है. लाइन का था क्वेश्चन, इजी क्वेश्चन. सवाल लेंदी कहाँ पड़ा हमें वो देखते हैं थोड़ा सा, कहाँ पे लेंदी सवाल आए. तो एक सवाल जो मुझे लग रहा था लेंदी, जो अपने फर्स्ट टाइम किया, वो एक तो ये था कॉस इनवर्स वाला, है ना, मतलब कॉन्टिन्यूटी वाला, इट वॉज अ लेंदी क्वेश्चन. तो एक क्वेश्चन ये हो गया लेंदी, फिर ये डिफरेंशियल इक्वेशन वाला दूसरा लेंदी, साइन इनवर्स थर्ड लेंदी, देन दिस वाज अ गुड क्वेश्चन, ये लेंदी नहीं था, इसको लेंदी नहीं कहेंगे. मतलब अगर हम ओवरऑल देखें, आई मीन तीन लेंदी ऑलरेडी आ चुके हैं हमारे पास, फिर मतलब सवाल इसमें थे लेंदी. देखो ये भी एक लेंदी है, फोर्थ लेंदी, फिफ्थ, आई थिंक दिस वन इज ऑल्सो 20, ठीक है. मतलब 4 तो लेंदी हमें यहाँ पे मिली गई, 3-4 लेंदी सवाल. और ऐसे ही आपके इंटीजर टाइप में भी, मतलब ओवरऑल अगर देखा जाए तो आई थिंक 7 to 8 क्वेश्चन लेंदी आए हैं, अगर ओवरऑल देखोगे. अगर आप एक बार इसमें देखो, ये लेंदी है ना इंटीजर टाइप में, ये दूसरा लेंदी, 7 to 8 क्वेश्चन आर लेंदी. तो ओवरऑल अगर हम पेपर की बात करें तो पेपर लेंदी की कैटेगरी में आएगा, ठीक है ना, क्योंकि बेटा सवाल काफी सारे इसमें इंटीजर टाइप में खासकर लेंदी आएगा, है ना, 2-3 को छोड़ के. तो पेपर वॉज लेवल वाइज अगर मैं बात करूं प्रीवियस जनवरी की शिफ्ट से, तो डेफिनेटली हायर एंड पे है ये, हायर लेवल पे. और इससे एक चीज बेटा आपको ये समझनी है कि आने वाले पेपर भी इस टाइप में बिल्कुल आ सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी एक बार इन्होंने दिया है ऐसा, तो आने की भी आगे की भी चांसेस हैं कि आएंगे. तो आप लोग अपनी प्रिपरेशन जो है, देखिए लॉकडाउन भी चल रहा है, प्रिपरेशन आप अपनी अच्छी करें, आपके पास टाइम है, हर सवाल को अच्छे से प्रैक्टिस करें, है ना. जो कंसेप्ट आपको नहीं आते हैं उनका प्रैक्टिस करो. जैसे ये कंपोजिट फंक्शन है, इसका कंपोजिशन लेना अगर आपको डिफिकल्टी होती है तो कोशिश करो इसको प्रैक्टिस करें. तो कैलकुलेशन का भी प्रैक्टिस कीजिए. सो बी रेडी, आपको सवाल पेपर कैसा भी आ सकता है, टफ भी आ सकता है, ठीक है. प्रिपरेशन बेटा अच्छे से करो, टेक केयर ऑफ योर हेल्थ, स्टे सेफ, ठीक है. अपनी फैमिली मेंबर्स का भी ध्यान रखो, अपना भी ध्यान रखो, ओके. एंड बी मोटिवेटेड, ठीक है, पॉजिटिव थिंकिंग रखिए, ठीक है. एंड विल सी डिफरेंट, मतलब आगे की शिफ्ट के भी हम पेपर इसी तरह से डिस्कस करेंगे. सो कीप लर्निंग गाइस, स्टे सेफ, ओके. प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब द अरिहंत अकेडमी YouTube channel, and we'll be coming up with more such videos. Okay, take care guys, thank you.
Google.